السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد آمين يا رب العالمين. کل ہم نے سورۃ البقرہ ختم کی. سورۃ البقرہ کا جو آخری رکوع ہے اس پر تھوڑی سی بات اور کر لیتے ہیں. اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمیں ضرور سمجھ لینی چاہیے. پہلی بات جو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمائی کہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض و ان تبدو ما فی انفسکم او تخفوہ یحاسبکم بہ اللہ, کہ اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے, اور اگر تم اپنے نفسوں میں کوئی بات ظاہر کرتے ہو یا ان کو چھپاتے ہو اپنے جی میں, اللہ سب کا حساب کرے گا. اس بات پر صحابہ کرام بہت زیادہ پریشان ہوئے تھے, اور ایک صحابی نے تو آ کر یہاں تک عرض کی تھی کہ یا رسول اللہ, دل میں تو ایسے ایسے وسوسے آتے ہیں کہ جی چاہتا ہے کہ انسان اپنے آپ کو جلا دے. اب یہ ہے کہ انسان جب تک ان وسوسوں پر جو اندر کی سوچیں ہیں ان پر ایکٹ اپون نہ کرے یا ان کو وائس نہ کرے اپنے اوپینینس کو, چاہے وہ شکوک و شبہات اللہ تعالیٰ کی ذات میں ہوں, چاہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی نعوذ باللہ شکوک و شبہات آنے لگ جائیں, اور یا پھر وہ دوسرے لوگوں کے بارے میں بدگمانی ہو, تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا پکڑے گا. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ان وسوسوں کے ساتھ کرتا کیا ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سمعنا و اطعنا سمعنا و اطعنا کہنے کی تلقین کی تھی, اور پھر فرمایا تھا کہ اگر ان وسوسوں پر ایکٹ نہیں کیا جائے گا تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی معاف فرما دیں گے. فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء, جس کو چاہے گا عذاب بھی دے لے گا. ایک اور صحابی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ وسوسے دل میں آتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحمدللہ الذی رد کیدہ الی الوسوسہ, کہ اللہ کا شکر اور تعریف ہے اس ہستی کی کہ جس نے شیطان کی قید کو بس وسوسے تک ریڈیوس کر دیا. شیطان کی چال کو, قید کہتے ہیں چال کو, تو شیطان کے جتنے بھی ٹریپس ہیں اس کی جتنی بھی چالیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے بس صرف وسوسے تک ریڈیوس کر دی ہیں. اور وہ انسان کا کوئی بھی نقصان نہیں کر سکتا. دوسری بات جو اس آخری رکوع میں بہت زیادہ سمجھنے والی ہے وہ ہے جو آخری آیت ہے, آخری دو آیات جو کہ عرش کے خزانے سے ملی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور جو آخری آیت نمبر 286 ہے سورۃ البقرہ کی. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت. اب یہ ایک بہت بڑا اصول ہے, پرنسپل ہے ہمارے دین کا کہ اللہ تعالیٰ کسی پر بھی اس کی وسعت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتا. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے جو بھی ہمیں دین میں احکامات دیے, ہمارے اوپر جو بھی فرائض عائد کیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے, وہ سب کے سب کیا ہیں, وہ سب کے سب ڈوئبل ہیں, وہ ہم کر سکتے ہیں. ان میں سے کسی بھی چیز کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ پریکٹیکل نہیں ہے یا یہ امپلیمنٹ نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ وہ کیا جا سکتا ہے اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم پر ڈالا ہے. پھر اسی طرح سے زندگی میں جو حالات ہوتے ہیں, زندگی میں جو کوئی معاملات ایسے پیش آتے ہیں, وہ بھی اللہ تعالی جتنی ایک انسان کی وسعت ہوتی ہے اتنا ہی اس کے اوپر ڈالتے ہیں. اور پھر تیسرے یہ کہ جب بھی کوئی احکامات ایسے ہوں کہ جو دین کے پرنسپلس تو ہیں, دین کے ارکان ہیں بے شک, لیکن انسان کے حالات ایسے ہیں کہ انسان ان کے اوپر ایکٹ اپون نہیں کر سک رہا, تو پھر بھی وہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا کے تحت اس پر سے ہلکے کر دیے جاتے ہیں. مثلا سفر میں نمازیں آدھی کر دی جاتی ہیں, سفر اور بیماری میں روزہ معاف کر دیا جاتا ہے, وضو پانی سے کرنا ہے پانی نہیں مل رہا تو تیمم کی اجازت ہے. تو اللہ تعالیٰ کسی بھی صورت اپنے بندوں کو ٹریپ نہیں کرتے, اور نہ ہی ہمارے دین میں کبھی بھی کوئی ڈیڈ لاک آتا ہے کہ یہ اب معاملہ ہو گیا تو اب تو میں دین پریکٹس ہی نہیں کر سکتی. دیر از آلویز اے وے آؤٹ, اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ انسان کو آسانی ہی کی طرف رہنمائی فرماتے ہیں.
और फिर उसके बाद एक और बहुत ही खूबसूरत दुआ जो हमें अल्लाह ताला ने खुद ही सिखा दी है कि हमें ऐसे अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह हमारी भूल चूक हमें माफ़ कर देना, और ख़ास तौर पर हमसे पहले होने वाले लोगों पर, जो हमसे पहले गुजरे हुए लोगों पर जो आजमाइशें आई हैं वो हम पर ना आए, उन आजमाइशों में से हमें कोई हिस्सा ना देना, क्योंकि पहले लोगों पर बहुत बड़ी बड़ी आजमाइशें आईं दीन के रास्ते में और हमें खुद ही अल्लाह सुभान व तआला ने ये सिखा दिया। सुभान अल्लाह। सूरह आले इमरान भी सूरतुल बकरा की तरह बहुत फजीलत की हामिल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान को सीखो क्योंकि ये कयामत के दिन अपने पढ़ने वालों की सिफारिश करेगा। दो रोशन सूरतें यानी अलबकरा और आले इमरान को सीखो क्योंकि ये दोनों सूरतें कयामत के दिन दो बादलों की शक्ल में या दो साइबानों की शक्ल या परिंदों की दो सफ बस्ता टोलियों की शक्ल में आएंगी और अपने पढ़ने वालों का दिफा करेंगी। एक और जगह पर आता है कि ऊपर साया भी किए हुए होंगी। तो आप देखें कि आप कहीं भी जाते हैं ना, तो अगर आपको कोई VIP ट्रीटमेंट मिलती है, आपको कोई बैठने की बेहतर जगह मिल जाती है, ख़ास तौर पर ऐसी जगहें कि जहाँ पर बहुत रश हो और आप उसके आदि भी ना हो और आपका दिल घबरा रहा हो, ऐसे में कोई भी आकर अगर आपको ये कह दे कि आप इस तरफ आ जाएं और आपके बैठने की एक कम्फर्टेबल जगह बना दी जाए या आपको कुछ खाने पीने को दे दिया जाए जहाँ बाकी लोग जो हैं उनके लिए मुश्किल पेश आ रही हो, तो आप कितना अच्छा फील करते हैं और आप इम्पॉर्टेंट भी फील करते हैं और बेसिकली आप रिलीव्ड फील करते हैं और आप रिलैक्स हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। तो इसी तरह कयामत के दिन, जिस दिन अर्श के साए के अलावा और कोई साया नहीं होगा, जिसको अल्लाह ना चाहे उसको कोई प्रोटोकॉल नहीं मिलेगी, तो ये सूरतें बेसिकली अपने पढ़ने वाले को प्रोटोकॉल देने आ जाएंगी, उसके लिए VIP ट्रीटमेंट एक तरह से उसको मिलेगी, उसके ऊपर सफ बस्ता टोलियों की शक्लों में आएंगी आगे पीछे उसके, और उसके ऊपर साया किए हुए होंगी जबकि कोई साया ना होगा, जबकि लोग अपने गुनाहों के पसीनों में डूबे हुए होंगे। ऐसे में ये सूरतें पढ़ने वाले दुनिया में जिन्होंने इन दो सूरतों को अपना दोस्त बना रखा था, वो उसकी तरफ से झगड़ा करेंगी, उसकी तरफ से दिफा करेंगी, हत्ता कि उसको छुड़वा ले जाएंगी। सुभानअल्लाह। हमें चाहिए कि हम सूरतुल बकरा और सूरह आले इमरान की तिलावत, जैसे हमने बात की थी ना कि सूरतुल बकरा की तिलावत रोज़ाना किया करें, इसी तरह उसके साथ ही अगर आप सपोज़ 2 पेजेस पढ़ते हैं सूरतुल बकरा के, अपनी बाकी जो तिलावत है उसके अलावा, ठीक है, तो क्योंकि पूरा मुसफ़ जो है उसकी तिलावत भी लगातार करते रहना चाहिए। एक दफ़ा ख़त्म हुआ, दोबारा शुरू, फिर दोबारा शुरू, इसमें एंड नहीं आना चाहिए कभी, क्योंकि कुरान और कुरान की तिलावत के अलावा कोई अमल ऐसा नहीं है कि जो इंसान को वो दर्जात देगा कि जो क़यामत के दिन भी बढ़ेंगे। सिर्फ वो कुरान की तिलावत है जो कयामत के दिन भी इंसान के दर्जात की बुलंदी का बायस बनेगी, वरना तो दुनिया में अमाल है ना, ये आजमाइशें हैं या अमाल हैं जिससे दर्जात बुलंद होते हैं, जो हासिल कर लिया सो कर लिया, कयामत के दिन वो मिल जाएगा। लेकिन कुरान की तिलावत ऐसी चीज़ है कि जो कयामत के दिन भी उसके दर्जात की बुलंदी का बायस बनेगी। हदीस में आता है कि अल्लाह सुभान व तआला कयामत के दिन हाफिज़े कुरान या कुरान वाले को कहेंगे कि जो कुरान पढ़ता था, कि पढ़ता जा और जन्नत के दर्जात ऊपर चढ़ता जा, और जहां तेरी आखिरी आयत होगी वैसे ही पढ़ जैसे तू दुनिया में पढ़ता था, और जहां तेरी आखिरी आयत ख़त्म होगी वो तेरा जन्नत का दर्जा होगा। और इसीलिए बाज़ उलमा इस हदीस से बेस करके ये कहते हैं कि जन्नत के उतने दर्जात हैं जितनी कुरान की आयात हैं। तो लिहाजा कुरान का मुसफ़ वैसे भी पढ़ना, और फिर ख़ास तौर पर अलबकरा और आले इमरान को कभी ना छोड़ना, क्योंकि अलबकरा और आले इमरान क़यामत के दिन आपको वो प्रोटोकॉल देंगी कि जो इनके अलावा और किसी चीज़ से आपको नहीं मिलने वाली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। नज़ल अलैकल किताब बिल हक़ मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैही व अनज़लत तौरात वल इंजील मिन क़ब्ल हुदल लिन्नासि व अनज़लल फ़ुर्क़ान इन्नल लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाहि लहुम अज़ाबुन शदीद वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ुन्तिक़ाम। बहुत ही बारोब, बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज से सूरत की इब्तिदा होती है, और इस सूरत में ख़ास तौर पर एक बात याद रखिएगा कि एक तो ग़ज़वा उहद पर तबसरा है और दूसरे नसारा से, ईसाइयों से ख़िताब है।
अलिफ लाम मीम, वो अल्लाह है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो जिंदा है, सबको संभालने वाला है, हई और कयूम, अल्लाह ताला की खास सिफात हैं और यही इसमें आज़म कहा जाता है। सूरतुल बकरा में भी है, आल इमरान में भी है और फिर सूरह ताहा में है। वअनतिल वुजूहु लिल हय्यिल क़य्यूम, वहाँ पे आता है कि उस हय्यु क़य्यूम के लिए कयामत के दिन सब चेहरे झुके हुए होंगे। हई का मतलब है कि वो अजल से है और अबद तक रहेगा और उसे मौत और फना नहीं है, और कय्यूम का मतलब है कि सारी कायनात का कायम रखने वाला है, मुहाफिज है, निगरान है। उसी ने आप पर हक के साथ किताब नाजिल की है जो अपने से पहली किताबों की तस्दीक करने वाली है, और उसी ने तौरात और इंजील को नाजिल किया है इससे पहले लोगों की हिदायत के लिए, और उसी ने फुरकान यानी कुरान नाजिल किया। फुरकान कहते हैं कि वो चीज़ जो हक और बातिल में फ़र्क कर दे, कि कुरान के आने से हक और बातिल बिल्कुल छट कर अलग हो गए। इसी तरह से तौरात और इंजील के हवाले से भी कुरान जो है वो फुरकान है कि वो बताएगा कि इसमें कौन सी बात हक है और कौन सी बात बातिल शामिल कर दी गई है। बेशक वो लोग जिन्होंने अल्लाह की आयतों का इनकार किया उनके लिए शदीद अजाब है, और अल्लाह गालिब है, बदला लेने वाला। बेशक अल्लाह से ज़मीन और आसमान में कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है, वही है जो तुम्हारी माओ के पेट में तुम्हारी सूरतें जैसी चाहता है बनाता है। अब कोई बच्चा, कोई दुनिया में आने वाला इंसान, चाहे उसने कोई भी बन जाना हो आगे चलकर, वो अपनी सूरत बनाने पर इतना सा भी कादिर नहीं कि वो अपना नाखून ही अपनी मर्जी से बना ले, या उसकी माँ चाहे कितनी उससे मोहब्बत करती हो, चाहे कितना उसका ख्याल करती हो और आइंदा करने का इरादा रखती हो, जब वो दुनिया में आ जाए वो उसका एक भी अगर कोई उज्व टेढ़ा है हो रहा है, कोई उसका अंदर डिफॉर्मिटी हो रही है उसके अपने पेट के अंदर, उसकी अपने जिस्म के अंदर, वो फिर भी उसका इख्तियार नहीं रखती। किसी किस्म का कोई रंग, किसी का कद, किसी की जहानत, कोई भी चीज़ है तो वो अल्लाह की बनाई हुई है, लिहाजा किसी की शक्ल का, किसी की सूरत का, किसी के कद का, रंग का, के कोई भी चीज़ जो है उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, कि ये अल्लाह की तख्लीक का दरअसल मजाक है। इसमें एक और भी नुक्ता है, और वो ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि ये आले इमरान जो है ये नसारा से ख़िताब भी है इसमें लगातार, तो ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से एक इशारा किया जा रहा है कि वो इला कैसे हो सकते हैं, वो तो ख़ुद भी इसी मरहला तख्लीक से गुजर कर दुनिया में आए हैं, और जिसका सिलसिला अल्लाह ताला ने हर इंसान के लिए कायम कर रखा है, तो भी माँ के पेट में बिल्कुल उसी तरह से वो नुतफे से इंसान बने हैं, तो वो इला कैसे हो सकते हैं। उसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो गालिब खूब हिकमत वाला है, वही है जिसने आप पर किताब नाजिल की जिसमें कुछ आयात मुहकम यानी वाजे हैं जो इस किताब की असल बुनियाद हैं, और कुछ दूसरी मुतशाबहात गैर वाजे हैं। फिर जिन लोगों के दिल में टेढ़ है वो उनमें से उन्हीं आयतों के पीछे पड़े रहते हैं जो मुतशाबे यानी गैर वाजे हैं। उनका मकसद महज फितने और तावील की तलाश होता है, हालांकि अल्लाह के सिवा कोई भी इनकी तावील नहीं जानता, यानी अर्श अल्लाह का, अल्लाह की कुर्सी, अल्लाह का हाथ, अल्लाह की पिंडली, अल्लाह का चेहरा, ये सब वो चीज़ें हैं कि जिनकी बाज़ लोगों ने तावील करने की कोशिश की और इनको अक्ल पर परखा, लेकिन अहले सुन्नत का जो अकीदा है वो यही है कि इनको बग़ैर किसी तावील के, बग़ैर किसी तहरीफ के हमने एज इट इज़ मानना है, और यही हमारे ईमान का असल में चेक भी लगा हुआ है कि अल्लाह ताला ने अगर अभी तक हमें अपने बारे में इतना ही बताया है तो बस फिर हमें इतना ही पता है। और जो लोग इल्म में पुख्ता हैं वो कहते हैं हमारा इन मुतशाबिहात पर ईमान है, वो अकल के घोड़े नहीं दौड़ाने लग जाते कि इसका ये मतलब हो सकता है। जैसे बाज़ लोगों ने कहा कि अल्लाह का अर्श जो है वो दरअसल अल्लाह का इक्तदार है या अल्लाह ताला की हुकूमत है, ये सब हमारे रब ही की तरफ से हैं, और नसीहत तो अकलमंद ही हासिल करते हैं, और ये अकलमंद कौन होते हैं जो ये दुआ करते हैं,
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وہ دعا کرتے ہیں, اے ہمارے رب ہمیں ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا اور عطا کر ہمیں اپنے پاس سے رحمت, بے شک تو ہی بڑا عطا کرنے والا ہے. یہ جو دلوں کا ٹیڑھ ہے اس سے اللہ کی پناہ میں آئے رہنا چاہیے, اللہ کی پناہ مانگتے رہنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے, رسول تھے اور معصوم عن الخطا تھے, اس کے باوجود جب ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سی دعا کثرت سے پڑھتے تھے, تو انہوں نے کہا کہ آپ کی دعاؤں میں کثرت سے جو دعا شامل تھی وہ یہ تھی, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. یہ ترمذی کی روایت ہے کہ اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر جما دے, ثابت قدم کر دے, یعنی اسی پر میری زندگی گزرے, اسی راستے کو میں کبھی بھی نہ چھوڑوں, اسی پر میرا اختتام ہو اور کبھی بھی میں شیطان کے بہکاوے میں آ کر اپنے دین کو چھوڑ نہ دوں. دل کے شر سے اللہ کی پناہ مانگتے رہنا چاہیے. ایک دعا ہمیں سکھائی گئی ہے مسنون دعاؤں میں ہے, اور میں آپ سے یہ کہوں گی کہ آپ کے ہر کسی کے پاس اب اسمارٹ فون ہے, تو ہر کسی کے پاس اس کے فون میں دعا کی کوئی نہ کوئی ایپ ضرور ہونی چاہیے کہ جس میں وہ جب چاہے وہ خود پڑھنا چاہے تو وہ اس کو کھولے اور اس میں سے وہ اپنی ضرورت کی دعا نکالے اور اس کو پڑھے, اور اگر کسی اور کو دینا چاہے, کیونکہ انسان کو دوسرے کے لیے نفع بخش بھی ہونا چاہیے, تو اس میں سے نکالے اور اس کو آگے سینڈ بھی کر دے, شیئر بھی کر لے. ایاک نستعین کی ایپ ہے, پھر اسی طرح ایک بہت خوبصورت نئی ایپ آئی ہے دعائیں کے نام سے, آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. پھر اسی طرح دعا کیجئے کی ایپ ہے, قرآنی اور مسنون دعائیں ہیں, تو یہ آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے. اور اس میں ایک دعا ہے, اللہم انی اعوذ بکا من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی. اسی طرح دل کے اندر ایمان جو ہے اس کا زینت بن جانا, اور ایمان دل میں آ کر ایمان دل کو خوبصورت بنا دے, یہ دعا بھی کرتے رہنا چاہیے. اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر. سبحان اللہ, ہمارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کس طرح سے دعائیں ہمیں بتا کر اور ہمیں ایک سیدھے راستے پر چلایا ہے, اور ہماری دعاؤں کے ذریعے سے جو تربیت ہوتی ہے اور دعاؤں کے ذریعے سے جو کریکٹر بلڈنگ ہوتی ہے اور گرومنگ ہوتی ہے کہ ہم بس اللہ تعالیٰ سے مانگ لیتے ہیں کہ یا اللہ مجھے ایسا بنا دے, یا اللہ مجھے یہ دے دے. آپ دیکھیں کہ باقی جو کئی آپ کہیں فنیشنگ سکولز میں جا رہے ہوتے ہیں, کبھی آپ کتنا کئی لوگ کہتے ہیں کہ جی آئیں ہم آپ کا تزکیہ کراتے ہیں, اور پتہ نہیں کس کس قسم کے آپ کو وہ مرحلات میں سے گزارنے کی بات ہو رہی ہوتی ہے, اور کہاں یہ کہ آپ سچے دل سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسا بنا دے, تو آپ کی گرومنگ ہو جائے گی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو ویسا بنا دیں گے انشاءاللہ. پھر اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے دل پر پردہ سا آ جاتا ہے, اس لیے میں دن میں 100 مرتبہ اللہ سے توبہ اور استغفار کرتا ہوں. سو دلوں کی کجی کو اپنے سے دور رکھنے کے لیے ایک اور چیز جو آپ کر سکتے ہیں وہ کثرت سے استغفار ہے. ایک تو جو استغفار ہے نا, وہ تو ضرور ہی ہماری زندگیوں کا حصہ ہونی چاہیے, اور وہ کیا ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور یہ سب کچھ چیزیں جو ہیں نا, یہ آپ کے دل کی کلینزنگ کرتی ہیں, یہ دل پہ جا کے پڑتی ہیں, اور اس لیے کہ دل جسم کا اہم ترین حصہ ہے, یہ سیدھا رہتا ہے تو باقی کا جسم بھی سیدھا رہتا ہے, اعمال بھی سیدھے رہتے ہیں, یہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے تو انسان کے باقی جسم بھی اگر فزیکلی دیکھیں تو بھی بیمار ہو جاتا ہے, اور عمل جو ہے وہ بھی خراب ہو جاتا ہے, عمل بھی بگڑ جاتا ہے. اسی طرح تقویٰ کا مقام بھی انسان کا دل ہے, سوچنے سمجھنے کی جگہ بھی انسان کا دل ہے. سو دل کی صفائی کے لیے ہمیں کثرت سے استغفار کرتے رہنا چاہیے.
ऐ हमारे रब, यकीनन तू लोगों को एक दिन जमा करने वाला है जिसमें कोई शक नहीं, बेशक अल्लाह अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। बेशक जिन लोगों ने कुफर किया उनके माल और उनकी औलाद अल्लाह के अजाब से बचाने में उनके कुछ भी काम नहीं आएंगी, और वही लोग आग का ईंधन हैं। उनका अंजाम आले फिरौन और उन लोगों का सा होगा जो उनसे पहले थे। उन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया तो अल्लाह ने गुनाहों के बायस उन्हें पकड़ लिया, और अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन लोगों ने कुफर किया उनसे कह दीजिए अनकरीब तुम मगलूब हो जाओगे और तुम जहन्नम की तरफ इकट्ठे किए जाओगे, और वो बुरा ठिकाना है। तहकीक तुम्हारे लिए इन दो गिरोहों में एक बड़ी निशानी है जो बदर में बाहम टकराए। एक गिरोह अल्लाह की राह में लड़ रहा था और दूसरा गिरोह काफिर था। मुसलमान जाहिरी आंखों से उनको अपने से दो गुना देख रहे थे, और अल्लाह अपनी मदद से जिसको चाहता है कुव्वत देता है, बेशक उसमें बसीरत वालों के लिए इबरत है। लोगों के लिए ख्वाहिशात नफ्स की मोहब्बत मुजैन पुरकशिश कर दी गई है। ये बड़ी अहम आयत है कि हम बाज़ोकात इस बात को बैलेंस नहीं रख पाते, हम समझ नहीं पाते कि हमने कितना इस दुनिया से मोहब्बत करनी है, कितनी नहीं करनी, हमने कितनी अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना है, कितना नहीं करना। क्योंकि कुछ चीज़ें हैं कि जिनसे अल्लाह ताला ने तबन हमारे अंदर जिनकी मोहब्बत रख दी है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الْمَآبِ। पहले तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इस बात का एक मार्जिन दिया है और इकरार किया है कि ये सब मोहब्बतें इंसान के लिए खुद अल्लाह ने रखी हैं। लोगों के लिए ख्वाहिशात नफ्स की मोहब्बत मुजैन कर दी गई है, यानी औरतों से, बेटों से, सोने और चांदी के जमा किए हुए ढेरों से, निशान लगे उम्दा घोड़ों से, मवेशियों से और खेती से। ठीक है, ये मोहब्बतें तबई हैं, और इन मोहब्बतों को अगर आप इनसे मोहब्बत नहीं करेंगे ना, तो फिर आप दुनिया का निज़ाम चला भी नहीं सकते। लेकिन साथ ही क्या फरमाया, ये सब दुनियावी जिंदगी का सामान है। यानी ऐसा ना हो कि तुम फिर इन चीजों से मोहब्बत करके इन्हीं के हो रहो, तुम्हें इनसे बाहर, इन्हीं इनके सर्कल से बाहर तुम्हें और आगे की ना जिंदगी नजर आए, ना कोई जिंदगी का हायर पर्पस नजर आए। आप देखें कि हमारी बाज़ औक़ात ख़वातीन में इतनी ज्यादा हिस्सो हवस आ जाती है कपड़ों की, फिर इसी तरह से ब्रांड्स की। ये एक इतना बड़ा फितना है, और इतना बड़ा मुझे ऐसा ही झूठ मालूम होता है कि ये क्या है ना, कि आप एक ऐसी चीज़ बस सिर्फ आप उठा लेते हैं और वो लाखों की होती है सिर्फ उस लिए कि ये उसका नाम है। उसके अंदर और कोई खूबी इसके अलावा नहीं है कि ये उसका नाम है, ये उसका ब्रांड है। और फिर उसके बाद हमारी जिंदगियां इस चीज़ में गुजर जाती हैं, हमारी वक्त इस बात में खप रहे होते हैं कि हम ये देख रहे होते हैं कि फलां का ब्रांड जो है वो ओरिजिनल है या उसका कॉपी। और फिर अगर किसी की कॉपी है तो फिर वो कोई जो है वो इन्फीरियर है इंसान। तो ये चीज़ें जो हैं, अगर हम इन तबई मोहब्बतों में इतने ज़्यादा खो जाएंगे तो फिर यही होता है। फिर ये सोचें जो है ना, ये इंसान को बिल्कुल चैन से नहीं बैठने देती, और खूब से खूब तर की तलाश वो सिर्फ इसी दुनिया में रखता है। हालांकि आखिरत के लिए और आखिरत की नेमतों के लिए मुकाबला करना चाहिए। सूरह अल मुतफ़िफ़ीन में आता है वफ़ी ज़ालिक फ़लयतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून। ये है वो चीज़ जिसके लिए सबकत करने वालों को चाहिए कि वो एक दूसरे से सबकत करें। एक दूसरे से मुकाबला करना है तो जन्नत के मकामात और जन्नत के दर्जात के लिए करो। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल अनबीउकुम बिखैरिम मिन ज़ालिकुम, कि क्या मैं तुम्हें इससे बेहतर ना बताऊँ, इससे बेहतर चीज ना बताऊं। ये भी अच्छी है, मुजयन की गई है ताकि दुनिया का निजाम चले, लेकिन इससे बेहतर भी कुछ है, सितारों से आगे जहां और भी हैं। परहेजगारों के लिए उनके रब के पास बाग हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, वो इनमें हमेशा रहेंगे, और वहां उनके लिए पाकीजा बीवियां होंगी, और उन्हें अल्लाह की रजा हासिल होगी, और अल्लाह अपने बंदों पर खूब नजर रखने वाला है। यानी अपनी नज़र इतनी छोटी करके इन्हीं चीज़ों में गुम ना हो जाना। अब वो लोग के जो अपनी नज़र इन चीज़ों से आगे करते हैं, तो उनकी कोई कैरेक्टर ट्रेट्स होती हैं,
उनकी कुछ कैरेक्टर स्ट्रेंथ्स होती हैं, और वो क्या होती हैं, الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا إِنَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ الصَّابِرِينَ وَالصَّادِقِينَ وَالْقَانِتِينَ وَالْمُنْفِقِينَ وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ. جو لوگ کہتے ہیں اے ہمارے رب بے شک ہم ایمان لائے بس تو ہمارے گناہ بخش دے, یعنی وہ ایمان لاتے ہیں تو پہلا ایمان لانے کا ایک پہلا جو ایک علامت ہے نا وہ یہ ہے کہ انسان کو اس کے گناہ ستانے لگ جاتے ہیں, انسان اپنے گناہوں کا احساس جو ہے اس کے اندر جاگنے لگ جاتا ہے, وہ اپنے گناہوں کو پہچاننے لگ جاتا ہے, کیا ماضی کیا حال, اور پھر وہ مستقبل کے گناہوں سے بھی ڈرنے لگ جاتا ہے. اور جب اس کی یہ کیفیت ہوتی ہے تو پھر وہ اللہ تعالیٰ سے سب سے پہلے کیا کرتا ہے, وہ اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہے. صحابہ کرام میں سے بہت سے ایسے تھے کہ جن سے کبھی کوئی اگر غلطی ہوئی ہے تو ساری زندگی اس غلطی کو ریکٹیفائی کرنے کے لیے صدقہ کرتے رہے ہیں اور استغفار کرتے رہے ہیں. اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا, کیونکہ جب نظر آخرت پر ہوتی ہے تو پھر انسان کا سب سے بڑا جو گول ہے وہ یہ بن جاتا ہے کہ یا اللہ مجھے آگ کے عذاب سے بچنا ہے. اور پھر ایسے لوگوں کی خوبیاں کیا ہوتی ہیں, یہ لوگ صبر کرنے والے ہوتے ہیں, یہ لوگ صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتے. صبر ہم نے پیچھے ڈسکس بھی کیا تھا کہ صبر صدمے پر بھی ہے, صبر اطاعت پر بھی ہے, اور صبر معصیت سے رک جانے پر بھی ہے. پھر یہ سچ بولنے والے ہیں, ان کی نیتیں, ان کے ارادے, ان کی زبانیں سچ بولتی ہیں, ان کے دل میں سچے خیالات آتے ہیں, ان کے اعمال سچے کھرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہوتے ہیں, اور یہ حکم بجا لانے والے ہیں, مستقل مزاجی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنے والے ہیں, خرچ کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ کے راستے میں دیتے ہیں, اور اس یقین کے ساتھ دیتے ہیں کہ جو کچھ ہم نے دیا وہ ضائع نہیں ہوگا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ چیزیں ہیں کہ جن کے اوپر میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں, اور ان میں سے ایک یہ ہے کہ صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا. اور ان ساری خوبیوں کے باوجود ساتھ ان کا کیا وطیرہ اور رویہ ہے زندگی کا, روٹینز کیا ہیں, اور سحری کے اوقات میں بخشش طلب کرنے والے ہیں, تہجد کے وقت اٹھتے ہیں, تہجد پڑھتے ہیں, لیکن تہجد پڑھنے کے بعد تہجد پڑھنے کی کوئی خود پسندی ان کے دل میں نہیں آ جاتی, بلکہ وہ اور زیادہ ہمبل ہو جاتے ہیں, وہ اور زیادہ عاجز ہو جاتے ہیں, اور اس وقت بھی اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بخشش مانگتے ہیں. تو آج کل رمضان میں خاص طور پر سحری کے وقت استغفار کرنا نہ بھولیں, ہم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے, کیونکہ یہ بہت گولڈن چانس ہے جو ہمیں سال میں ایک مرتبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیتے ہیں کہ جاگنا ہی جاگنا ہے, اٹھنا ہی اٹھنا ہے. اللہ نے گواہی دی ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں, فرشتوں اور اہل علم نے بھی گواہی دی ہے, دراں حالے کہ وہ انصاف کے ساتھ قائم ہے, اس کے ساتھ کوئی معبود نہیں, وہ غالب ہے خوب حکمت والا, بے شک اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے. یہ بڑی خوبصورت آیت ہے, ان الدین عند اللہ الاسلام, دین تو اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہی ہے. ایک تو یہ ہے کہ ہر نبی جو اپنے دور میں آئے وہ اپنی امت کے پہلے مسلمان تھے, اور وہ اسلام ہی لے کر آئے تھے, اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسلام لے کر آئے تو وہ لیٹسٹ اور فائنل اینڈ کمپلیٹ ایڈیشن ہے اسلام کا, جو آدم علیہ السلام سے, یا آپ کہہ لیں کہ نوح علیہ السلام سے, پہلے رسول تھے نوح علیہ السلام, تو ان سے سلسلہ شروع ہوا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ آ کر تو کمپلیٹ ہو گیا. اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ المائدہ میں کہ آج کے دن ہم نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا, اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی, اور تمہارے لیے اسلام کو دین کے طور پر پسند کر لیا. سو کمپلیٹ ہے, پرفیکٹ ہے, اور اللہ کا فیورٹ دین ہے, اور یہی وہ دین ہے کہ جس نے قیامت کے دن جو حاضر ہوا لے کر اس دین کو مکمل طور پر, تو وہی بخشش کے قابل ہوگا. اب آپ دیکھیں کہ اسلام مکمل دین ہے. ایک اور جگہ پر آتا ہے, مَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, جو کوئی اسلام کے علاوہ کوئی اور دین لے کر آئے گا تو اس سے وہ دین قبول ہی نہیں کیا جائے گا. اور پھر آپ دیکھیں کہ ہر اسپیکٹ میں یہ دین کتنا مکمل ہے. آپ اس کو میڈیکلی دیکھ لیں,
आप इसको साइकोलॉजिकली देख लें, बहुत करीब है वो वक्त कि अगर कोई अनबायस्ड होकर और अगर कोई पूरी तरह से इसको तवज्जो के साथ और दिल के पर्दे हटाकर कोई इसको पढ़ेगा और इस दीन को समझने की कोशिश करेगा, तो ये हर तरह से इंसान को मुकम्मल मालूम होगा और मुकम्मल नजर आएगा। बात सिर्फ हमें अपने बायसेस उठाने की है। और अहले किताब ने सही इल्म आ जाने के बाद सिर्फ इसलिए इख्तिलाफ किया कि वो बाहम जिद और हसद रखते थे। और जिद और हसद क्या था कि ये हमारी तरफ क्यों नहीं आया दीन, और ये नबी और ये दूसरों में क्यों आ गया, अरबों में क्यों आ गया, उम्मीदों में क्यों आ गया, जिनको हम हकीर समझते थे और जो हमें सुपीरियर समझते थे। और जो कोई अल्लाह की आयात का इनकार करता है तो बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर अगर वो आपसे झगड़ा करें तो कह दीजिए मैंने अपना सर अल्लाह के आगे झुका दिया है और मेरा इत्तबा करने वालों ने भी। और उन अहले किताब और अनपढ़ लोगों से पूछें क्या तुम इस्लाम लाते हो, फिर अगर वो इस्लाम कबूल कर लें तो वो हिदायत पा गए, और अगर मुंह मोड़ें तो आपके जिम्मे सिर्फ पैगाम पहुंचा देना है, और अल्लाह अपने बंदों को खूब देख रहा है। बेशक जो लोग अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, नबियों को नाहक कत्ल करते हैं और उन लोगों को भी कत्ल करते हैं जो इंसाफ का हुक्म देते हैं, तो आप उन्हें दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुना दीजिए, बजाय इसके कि अंबियाए कराम की बात मान लें, बजाय इसके कि उन लोगों को जो अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर करते हैं उनकी बात पर कान लगाएं, गौर से सुने, बजाय उनकी तरह के बनने के उनको ही रास्ते से हटा देते हैं कि ना ये होंगे और ना ही हमें सुनना पड़ेगा। यही लोग हैं जिनके अमाल दुनिया और आखिरत में बर्बाद हो गए और उनका कोई मददगार नहीं है। أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ إِلَى كِتَابِ اللَّهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِنْهُمْ وَهُمْ مُعْرِضُونَ। क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा जिनको किताब के इल्म में से कुछ हिस्सा मिला, उन्हें अल्लाह की किताब की तरफ बुलाया जाता है ताकि वो उनके दरमियान फैसला करे, तब उनमें से एक गिरोह मुंह मोड़ लेता है और वो हक से फिरने वाले हैं। ये इस वजह से है कि उन्होंने कहा हमें आग चंद दिनों के सिवा हरगिज नहीं छुएगी। ये इनकी एक बहुत बड़ी खाम ख्याली थी यहूद की कि हमें अगर आग छुई भी तो बस गिनती के चंद दिन, बाकी तो जन्नत तो फिर बनी हमारे लिए। और उनको उनके दीन की बाबत उन बातों ने धोखे में डाल रखा है जो वो खुद घड़ते हैं। फिर क्या हाल होगा जब हम उन्हें उस दिन जमा करेंगे जिसके आने में कोई शक नहीं है, और उस रोज हर शख्स को उसकी कमाई का पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा। सुभान अल्लाह, उस रोज तो इंसान तमन्ना करेगा कि उसका नामा या माल उसके करीब भी ना आए, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير। आप कह दीजिए ए अल्लाह, ए बादशाही के मालिक, तू जिसे चाहे बादशाही देता है और जिससे चाहे बादशाही छीन लेता है, और तू ही जिसे चाहे इज्जत देता है और जिसे चाहे जिल्लत देता है। हम अपनी आंखों के सामने कितना देखते हैं कि एक वक्त होता है कि एक इंसान कहाँ रूज की जीने तय कर रहा होता है और फिर वो जवाल पजीर हो जाता है, और फिर कोई उसका नाम लेने वाला भी बाकी नहीं रहता, कोई उससे सलाम लेना भी पसंद नहीं करता, और या उसको मौत ही आ जाती है और उसकी ज़िंदगी की सारी कामयाबियाँ उसी के साथ दफन हो जाती हैं। सब भलाई तेरे ही हाथ में है, बेशक तू हर चीज पर खूब कादिर है। तूलिजुल लैल फिल नहारी व तूलिजुन नहार फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व तुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य व तरज़ुकु मन तशाउ बिगैर हिसाब। बहुत खूबसूरत ये आयात हैं कि तू रात को दिन में और दिन को रात में दाखिल करता है, और तू मुर्दा से जिंदा को और जिंदा से मुर्दा को निकालता है, और जिसे तू चाहे बेहिसाब रिस्क देता है। अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार है। और फिर आप देखें कि जिस तरह से रात और दिन हमेशा के लिए नहीं रहते, जिस तरह से कोई इंसान जिंदा है फिर वो मर जाता है, फिर एक मरे हुए जो इंसान की आगे से नस्ल है वो चलती है, बाज़ुकात उसका नाम जिंदा किए रखती है, तो ये कॉन्स्टेंट एक
और वो कहती है ना कि जाविदा पे हम रवा हर दम जवां है ज़िंदगी, तो ये हमारी ज़िंदगी का एक ढंग है जो अल्लाह ताला ने बनाया है। और ये अगर अल्लाह ताला ना बनाता, ये कांस्टेंट चेंज अगर अल्लाह ताला ना बनाते, तो ज़िंदगी पे, इस दुनिया पे रहना और ज़िंदगी गुजारना बड़ा मुश्किल हो जाता, इतनी ज़्यादा मोनोटनी हो जाती कि इंसान खुद अपने आप से बेजार हो जाता। और जिसे तू चाहे बेहिसाब रिस्क देता है, किसी को अल्लाह ताला ने अगर आपसे ज़्यादा रिस्क दे दिया तो उस पर इतना ऐसे ना कुढ़े कि उसी से हसद करने लगे। हाँ, अल्लाह से उसका फजल ज़रूर मांगे, लेकिन अल्लाह ताला जिसे चाहता है देता है, किसी को दे कर आजमा रहा है, किसी से ले कर आजमा रहा है। इस दुनिया पर जो कुछ है, इन्ना जअलना मा अलल अर्दि ज़ीनतल लहा लिनबलुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला। सूरतुल कहफ में अल्लाह सुबहानहु व तआला फरमाते हैं कि इस दुनिया पर जो कुछ भी है वो इसकी ज़ीब ज़ीनत है, और वो किस लिए है, ताकि हम आजमाएं लोगों को कि उनमें से कौन अहसन अमल करता है। तो असल चीज़ जो है, किसी के पास बेहिसाब रिस्क है तो भी उसकी आजमाइश है, किसी के पास नफातुला है तो भी उसकी आजमाइश है कि वो उसमें किस तरह से रिएक्ट करता है। अहले ईमान मोमिनों को छोड़कर काफिरों को हरगिज दोस्त न बनाएं, और जो कोई ऐसा करेगा तो उसका अल्लाह से कोई ताल्लुक नहीं, इल्ला ये कि तुम उन काफिरों के शर से बचना चाहो और अल्लाह तुम्हें अपनी जात से डराता है। असल में डरने की हस्ती कौन है? क्या बड़ी बड़ी सुपर पावर्स? नहीं, अल्लाह। अल्लाह से डरने की जरूरत है और तुम्हें अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। आप कह दीजिए, अगर तुम वो बात छुपाओ जो तुम्हारे सीनों में है या उसे जाहिर करो, अल्लाह उसे जानता है और वो उसे भी जानता है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। यौम तजिद कुल्लु नफ्स मा अमिलत मिन खैर मुखदरा वमा अमिलत मिन सूइन तवद्दु लौ अन्न बैनहा व बैनहु अमदं बईदा وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ। जिस दिन हर शख्स अपने किए हुए अच्छे अमल को और अपने किए हुए बुरे अमल को अपने सामने पाएगा, हर चीज़ नामा अमाल के अंदर लिखी हुई होगी, किताब सामने रख दी जाएगी, और जो मुजरिम है वो डर डर के उसको देख रहे होंगे और क्या कह रहे होंगे, या वैलतना मा लिहाज़ल किताबि ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, कि हाय हमारी हलाकत, इस किताब में इतने तो कोई छोटी बड़ी चीज़ उसको छोड़ा नहीं है मगर ये कि उसको शुमार कर लिया है, उसको लिख लिया है। तो वो ख्वाहिश करेगा कि काश उसके और उसकी बुराई के दरमियान दूर का फासला होता, और अल्लाह तुम्हें अपनी ज़ात से डराता है। और अल्लाह ताला डराते हैं, अल्लाह रहमान और रहीम होने के बावजूद डराते भी हैं। आप देखें कि कुछ पेरेंट्स होते हैं जो अपने बच्चों से बहुत मोहब्बत करते हैं लेकिन उनके साथ फर्म रहते हैं और फर्मली उनकी तरबियत करते हैं, वो ज़्यादा बेहतर पेरेंट्स होते हैं बनिस्बत उनके कि जो मोहब्बत में बच्चों को पैम्पर कर करके और उनकी हर ख्वाहिश पूरी कर करके तो उनको बिगाड़ देते हैं। तो अल्लाह ताला बैलेंस रखते हैं। अर रहमान और अर रहीम का मतलब ये नहीं है कि नाउज़ु बिल्ला अल्लाह सुबहानहु ताला जब्बार और कहार नहीं है, अल्लाह सुबहानहु ताला मुंतकिम नहीं है, ऐसा नहीं है। अल्लाह सुबहानहु ताला की सारी जो सिफाती नाम है, सारे जो एट्रीब्यूट्स हैं, वो बयक वक्त काम कर रहे होते हैं। और अल्लाह अपने बंदों से बड़ी शफकत करता है, डराता क्यों है? क्योंकि वो मोहब्बत करता है। बाज़ औक़ात क्यों किसी ऐसी कड़ी आजमाइश या भट्टी में से गुजारता है? क्योंकि सुधारना चाहता है, क्योंकि क्लेंजिंग करना चाहता है। قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين। आप कह दीजिए, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी करो। अल्लाह की हम में से कोई भी नहीं कहेगा कि हमें अल्लाह से मोहब्बत नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने उसका एक चेक रखा है कि ये सिर्फ गुफ्तार के गाजी ना बनो, सिर्फ तुम अपनी लिप सर्विस से अल्लाह ताला को राज़ी करने की कोशिश ना करो, क्योंकि ये नहीं हो सकता। तुम्हें प्रूव करना होगा कि तुम वाकई अल्लाह से मोहब्बत करते हो। आप देखें कि अल्लाह की मोहब्बत एक इनटेंजिबल चीज़ है, आप उसको मेयर नहीं कर सकते, वो फिज़िकल चीज़ नहीं है, लेकिन उसका एक फ़िज़िकल मेयर रख दिया गया है। और वो फ़िज़िकल मेयर क्या है?
वो कैसे नापी जाएगी, वो कैसे तोली जाएगी, मेरी पैरवी करो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का इत्तेबा करो। फत्तबिउनी, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो इत्तेबा मेरा करो, ये प्रूव करो मेरा इत्तेबा करके कि वाकई तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है। इत्तेबा क्या है? कदम पे कदम रखना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तो इताअत होती है ना, इताअत का भी आगे जिक्र आ रहा है, और इताअत ये है कि अहकामात को मानना, और एक वो चीज़ होती है कि आप मोहब्बत में और अकीदत में और लगाव में और ताज़ीम में आप वो काम जो जिसका एक इंसान हुक्म भी नहीं देता लेकिन उसको करता देख कर आप भी उसको करने लग जाते हैं, तो ये इत्तेबा है। और इत्तेबा के लेवल पर आप दिखाएंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी तो प्रूव होगा कि वाकई आपको अल्लाह से मोहब्बत है। और उसके रिटर्न में क्या होगा, आपको क्या मिलेगा उसके रिटर्न में? अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। इत्तेबाए सुन्नत इज द की। इत्तेबाए सुन्नत को हम बीच में से अगर निकाल देंगे, जो कि आज के दौर का एक बहुत बड़ा फितना बनती जा रही है चीज, बाज़ लोग तो अनजाने में भी पूछते हैं अच्छा सुन्नत है ना, फर्ज तो नहीं है ना। आप देखिए सहाबा किराम सुन्नत को क्लेम करते थे, वो सुन्नत को नहीं छोड़ते थे, यहाँ तक कि बाद सहाबा ने अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई उस वक्त गरेबान के एक दो कोई बटन खुले हुए देखे हैं कोई बात फरमाते हुए, तो उस हदीस को रिवायत करते हुए वो बटन खोल देते थे। किस किस तरीके से, एक सहाबी ने एक दिन देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खा रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौकी तलाश कर रहे थे अपने खाने के अंदर से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर उन सहाबी ने सारी जिंदगी फिर लौकी खाना नहीं छोड़ा है। तो इस तरह अगर हमारे अंदर इत्तेबाए सुन्नत होगा इस तरह, तो फिर हम ये प्रूफ कर सकते हैं कि हाँ हमें अल्लाह से मोहब्बत है। और फिर क्या होगा, अल्लाह हमसे मोहब्बत करेगा और क्या मिलेगा, और तुम्हारे गुनाह बख्श देगा, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत रहम करने वाला है। और ये भी आपको बताऊं कि ये तो प्रूवन फैक्ट है, इसको मिररिंग भी कहते हैं, कि इंसान जब किसी को इमिटेट करता है तो हमारे जो ब्रेन है उसके अंदर अल्लाह सुभान व तआला ने मिरर इमेज न्यूरॉन्स बना रखे हुए हैं, कि जब हम किसी की मिररिंग करते हैं उसको मिररिंग की हद तक फॉलो करते हैं, यानी जैसे आईना आपको एग्जैक्ट चीज़ दिखाता है ना, तो आप एग्जैक्ट उसको कॉपी करते हैं, तो आपके दिमाग के वो हिस्से टैप होते हैं जिससे आप भी उसी इंसान की तरह के इंसान बनने लग जाते हैं। तो यहाँ से आप अब इत्तेबाए सुन्नत का अपने अमल पर, हम लोग ये समझते हैं ना, बाज़ लोग जो इनको हल्का समझते हैं सुन्नतों को, वो ये कहते हैं कि अच्छा इन रिचुअल से क्या फ़ायदा, अगर हम बैतुल खला में जाते वक्त बायां पांव पहले लेकर जाएं, या अगर हम कपड़े पहनते वक्त दाएं तरफ से शुरू करें, उतारते वक्त बाएं तरफ से शुरू करें, तो ये तो मैकेनिकल है सारा, बाज़ लोग ये कहते हैं, लेकिन ये मैकेनिकल नहीं है, ये मिररिंग आपके दिमाग को उसी इंसान की तरह का बना देगी जिस तरह जिसके ये सारे एक्शंस हैं। और ये आपकी जब साइंस प्रूफ कर देती है तो हम फिर ज़रा ज़्यादा खुशी से उस चीज़ को कबूल कर लेते हैं। ईमान का तकाजा तो ये है कि इंसान उसी तरह मिन व अन अल्लाह की बात को कबूल करे। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मजलिस में बैठे थे सहाबा किराम के साथ, जिनमें अबू बकर और उमर रदियल्लाहु अन्हुम नहीं मौजूद थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जो है आपकी आदत शरीफा थी कि आप बाज़ोकात पिछली उम्मतों के कोई ना कोई वाक़यात सुनाते थे जिनसे कि इंसानों को सबक हासिल हो। तो आपने एक वाक़या सुनाया कि एक शख्स ने बैल के ऊपर सामान लादा हुआ था, तो बैल ने मुड़कर उसकी तरफ देखा और बैल बोला कि मुझे अल्लाह ताला ने इसलिए नहीं पैदा किया, सामान उठाने के लिए पैदा नहीं किया। तो एक सहाबी ने कहा कि या रसूलल्लाह बैल कैसे बोला, यानी उनके दिल में ये ख्याल आया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं गवाही देता हूँ कि बैल बोला, और अबू बकर और उमर गवाही देते हैं कि बैल बोला, हालांकि अबू बकर और उमर रदियल्लाहु अन्हुमा दोनों उस मजलिस में मौजूद ही नहीं थे। ये है वो ईमान के जिसका हमसे तकाजा किया जाता है, और ये साइंस की चीज़ें तो बाद में आती हैं। आप कह दीजिए तुम अल्लाह की और उसके रसूल की इताअत करो, फिर अगर वो मुंह मोड़ें तो बेशक अल्लाह काफिरों को पसंद नहीं करता। अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के बगैर हमारा कोई
चारा नहीं है। अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाँ बहरीन से एक वफद आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वजू का पानी मंगवाया और वजू किया, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजू की तरफ लपके और उसमें से जो पाया उसे पी लिया, जो उसमें से ज़मीन पर गिरा उसे उठाया और चेहरों और सीनों पर लगा लिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हें किस चीज़ ने ऐसा करने पर उकसाया? तो उन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ने, शायद कि अल्लाह हमसे भी मोहब्बत करने लग जाए। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम पसंद करते हो कि अल्लाह और उसका रसूल तुमसे मोहब्बत करें तो तीन खूबियों पर हमेशगी करो, सच्ची बात, अमानत की अदायगी और अच्छा पड़ोस। यानी सिर्फ बातों से, या जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम पैदाइश का दिन ही मनाने लग जाते हैं और फिर हम जितनी बत्तियां लगा छोड़ते हैं तो, और जहाँ पर जिस यानी इसराफ की हद तक हम डेकोरेशंस करते हैं, वो जैसे एक शेर है ना कि तेरे हुस्न खुल्क की एक रमक मेरी ज़िंदगी में ना मिल सकी, मैं इसी में खुश हूँ कि शहर के दरोबाम को तो सजा लिया। तो इताअत से प्रूव होगा कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत करते हैं और आप अल्लाह ताला से कितनी मोहब्बत करते हैं। आप कह दीजिए, तुम अल्लाह की और उसके रसूल की इताअत करो, फिर अगर वो मुंह मोड़े तो बेशक अल्लाह काफिरों को पसंद नहीं करता। इन अल्लाह अस्तफा आदम व नूह व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन, बेशक अल्लाह ने आदम को, नूह को, आले इब्राहीम और आले इमरान को तमाम जहानों में से नबुवत के लिए चुन लिया है। यानी ये चुने हुए लोग हैं, ये अल्लाह ताला के बरगजीदा चुने हुए लोग हैं। और चुने हुए लोग जो हैं वो कौन होते हैं कि जिनके अंदर कोई क्वालिटीज़ होती हैं। आप दुनिया में भी आप देखें कि किसी को अगर कोई ओहदा दिया जाता है या किसी को कोई किसी बात के लिए चुना जाता है तो उसके अंदर उसके लिए कोई खूबी देखी जाती है। तो ये वो लोग हैं कि जो चुने गए हैं, आदम, नूह, आले इब्राहिम और आले इमरान अलैहिस्सलाम। ये एक दूसरे की औलाद थे और अल्लाह खूब सुनने वाला और जानने वाला है। जब इमरान की बीवी ने कहा, इनका नाम हन्ना आता है, ऐ मेरे रब, बेशक मैंने मन्नत मानी है कि जो बच्चा मेरे पेट में है वो तेरे ही लिए वक्फ है, चुनांचे तू उसे मुझसे कबूल फरमा ले, बेशक तू ही खूब सुनने वाला और जानने वाला है। फिर जब उसने बच्ची को जन्म दिया, उनके जहन में ये था कि बच्चा मैंने दीन की खिदमत के लिए वक्फ करना है, और इससे पहले तो कोई अनप्रेसिडेंटेड था, कोई इसकी एग्जाम्पल मौजूद नहीं थी कि कोई लड़की वक्फ हो दीन के लिए और उसको हैकल में ले जाकर रख दिया जाए, वहाँ पर बिठा दिया जाए जाकर। तो बच्ची पैदा हो गई तो उनको हुआ कि शायद अल्लाह ताला ने मेरी नज़र कबूल नहीं की, तो कहने लगी, ऐ रब, बेशक मैंने तो लड़की को जन्म दिया है और अल्लाह खूब जानता था जो उसने जना था, और लड़का उस लड़की की मिसल नहीं। यानी अल्लाह को पता है कि जो काम लड़की कर सकती है, और ये लड़की कौन थी? मरियम अलैहिस्सलाम। कि अल्लाह को पता था कि मरियम अलैहिस्सलाम ने जो करना है वो कोई लड़का पैदा हुआ हुआ नहीं कर सकता, और बेशक मैंने उसका नाम मरियम रखा है, खुद अल्लाह ताला ने नाम मरियम रखा। और मरियम के असली मानी है अल्लाह की बंदी और खादिमा। और बेशक मैं इसे और इसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। चुनांचे उसके रब ने उस लड़की को अच्छे तरीके से कबूल किया और उसकी बहुत अच्छी परवरिश की और ज़करिया को उसका सरपरस्त बना दिया। ये बड़ी खूबसूरत ये दुआ है जो हन्ना ने उस वक्त मांगी है। इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम, अपने बच्चों के लिए ये दुआ मांगते रहना चाहिए। ज़करिया जब भी मेहराब में दाखिल होते तो उसके पास कुछ खाने पीने की चीज़ें पाते। ये हन्ना जो हैं, ये जब लेकर गई मरियम अलैहिस्सलाम को, और इनके जो हस्बैंड थे इमरान, वो मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले वफात पा गए थे। तो वो एक बहुत नेक आदमी थे और वहाँ के जो हैकल था उसके सीनियर, जिस तरह प्रीस्ट होते हैं उस तरह से थे। तो हन्ना जब लेकर गईं तो पहले तो उन लोगों ने इनकार कर दिया, हैकल के जो बाकी लोग थे उन लोगों ने इनकार कर दिया कि हम लड़की को कैसे रख सकते हैं, ये तो पहले हमारा तरीका नहीं। फिर हन्ना ने अपने कुछ ख्वाब बताए उनको, और उन ख्वाबों को सुनकर वो इतने ज़्यादा इम्प्रेस हो गए कि फिर हर किसी का ये दिल था कि मरियम उन्हीं की किफ़ालत में आए। बहरहाल अल्लाह ताला ने ज़करिया अलैहिस्सलाम को, जो मरियम अलैहिस्सलाम के खालू भी थे, उनके हक में फैसला किया उनकी कुरानदाजी में। और ज़करिया फिर जब भी मरियम अलैहिस्सलाम के पास
आते तो कुछ खाने पीने की चीज़ें पाते जो कि ज़करिया अलैहिस्सलाम ने नहीं दी होती थी, और वहाँ पे ज़करिया अलैहिस्सलाम के अलावा तो और किसी का गुजर ही नहीं होता था। वो कहते, ए मरियम तेरे पास ये कहाँ से आई? वो कहती, ये अल्लाह की तरफ से आई हैं, बेशक अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिस्क देता है। अब ज़करिया अलैहिस्सलाम उस वक्त बूढ़े भी थे और बे औलाद भी थे, सारी ज़िंदगी बाज बाइबल के मुताबिक तो इनकी उम्र तकरीबन 100 साल हो चुकी थी, और इनकी बीवी जो है वो तकरीबन 90 ईयर्स की थी, और सारी ज़िंदगी जो है उनकी बांझ ही गुजरी थी। हुनालिका दुआ ज़करिया रब्बहू, आप देखें कि कैसे अल्लाह ताला की जब पहचान होती है ना, कि अल्लाह ताला अच्छा अगर ये कर सकता है कि अगर अल्लाह ताला मरियम को दे सकते हैं बग़ैर किसी वसीले के ये बेमौसम के फल और ये सारी चीज़ें, तो फिर अल्लाह ताला मुझे औलाद भी दे सकते हैं। तो वहीं ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की, कहा, मेरे रब मुझे अपने पास से पाकीज़ा औलाद अता कर, बेशक तू ही दुआ सुनने वाला है। जिन लोगों को औलाद चाहिए हो तो उनको चाहिए कि ये कसरत से दुआ पढ़ा करें, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा इन्नका समीउ दुआ। फिर जब वो हुजरे में खड़ा नमाज पढ़ रहा था तो फरिश्तों ने उसे आवाज़ दी, बेशक अल्लाह तुझे यहया की खुशखबरी देता है। मरियम अलैहिस्सलाम का नाम भी अल्लाह ताला ने खुद रखा है और यहया अलैहिस्सलाम का नाम भी अल्लाह ताला ने खुद रखा है। वो अल्लाह के कलमे ईसा की तस्दीक करेगा और सरदार नफ्स पर जब्त रखने वाला और नबी होगा नेकूकार। और उनको औलाद चाहिए भी इसीलिए थी कि मेरे बाद मेरे बाकी के जो लोग हैं इर्द गिर्द के या ख़ानदान के, उनमें से तो कोई भी ऐसा नहीं है कि जो तेरे दीन के खिदमत कर सके मेरे बाद, तो मुझे एक ऐसा बेटा दे दे, एक ऐसी औलाद दे दे कि जो मेरे बाद तेरे दीन की खिदमत करे। तो अल्लाह ताला ने दे दी। इंसान जब अल्लाह ताला से खूब खूब मांगता है, झोली फैला के मांगता है, और अपने जो सूरह मरियम में आता है ना कि उन्होंने साथ ये भी कहा था कि या अल्लाह मुझे पता है कि मेरा सर बुढ़ापे से सफ़ेद हुआ पड़ा है, मेरी हड्डियां सूख चुकी हैं, मेरे अंदर कुछ नहीं है, ना ही मेरी बीवी के अंदर है, वो भी बांझ है सदा से, लेकिन वलम अकुम बिदुआइका रब्बी शकिया, ऐ मेरे रब मैं पहले भी तुझसे कभी मांग कर नामुराद नहीं रहा, तूने तब भी दिया था, तू हमेशा देता है, तू अब भी देगा, तू मरियम को दे रहा है, तू मुझे भी देगा। सुभान अल्लाह, इतना यकीन जब होता है ना तो फिर अल्लाह ताला उस यकीन के मुताबिक इंसान को देते हैं। हम दुआ में भी शकुक व शुभात का शिकार रहते हैं, हमें दुआएं करते हुए भी ऐसे लग रहा होता है कि पता नहीं अब ये दुआ जो है ये मुझे इतनी मांगनी चाहिए और इतनी नहीं मांगनी चाहिए, ये तो फिर ज़रा ज़्यादा ही हो जाएगा कुछ। अल्लाह सुभान व तआला के जो कुदरत है उस कुदरत के ऊपर रखें एतमाद और यकीन, ना के अपनी रिसोर्सेज पर कि मेरी इतनी रिसोर्सेज हैं इसके मुताबिक अब मैं दुआ मांग लूं। रिसोर्सेज को छोड़ दें और सिर्फ अल्लाह सुभान व तआला से बढ़ चढ़ कर दुआ मांगें। ज़करिया ने कहा, ऐ मेरे रब मेरे यहाँ लड़का क्यों कर होगा? अब वो इंसान भी थे ना, तो जब खुशखबरी मिली तो खुशी में एक सवाल और हैरत का इजहार कर रहे हैं, जबकि मैं खुद बूढ़ा हो चुका और मेरी बीवी बांझ है। फरिश्ते ने कहा, अल्लाह इसी तरह जो चाहता है करता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे रब मेरे लिए कोई निशानी मुकर्रर फरमा। अल्लाह ताला ने कहा, तेरी निशानी ये है कि तू 3 दिन तक लोगों से इशारे के सिवा बातचीत ना कर सकेगा, और अपने रब को कसरत से याद कर और सुबह शाम उसकी तस्बीह कर। इसमें एक लतीफ़ सी एक बात जो हमें नज़र आती है वो ये है कि अगर हम लर्न करना चाहें इन अंबियाए कराम की ज़िंदगियों से, तो आप देखें कि जब भी इंसान को कोई इम्पॉर्टेंट मैटर दरपेश हो तो उसका अलग थलग हो जाना या और उसका अलग होकर अल्लाह ताला की याद में मज़ीद ज़्यादा हो जाना, इन्वॉल्व हो जाना, उसका बहुत ज़्यादा लोगों से बातचीत बंद कर देना, और उस वक्त तो चुप का रोज़ा भी होता था ना, तो इनको चुप का रोज़ा रखवाया गया है। इनके बाद मरियम अलैहिस्सलाम जब ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर आई थी गोद में तो उनको भी चुप का रोज़ा रखवाया गया है कि जिस चीज़ का तुम्हारे पास कोई जवाब नहीं है उसका जवाब अल्लाह ताला खुद देगा। और याद करो जब फरिश्तों ने कहा, ऐ मरियम, अब आप यहाँ पर यह देखिएगा कि मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा हन्ना, उनकी जो एक कुर्बानी थी और उनकी जो दीन से मोहब्बत थी, इन्नी नज़र तो लका माफ़ी बतनी मुहर्ररन फतकब्बल मिन्नी, या अल्लाह मेरे पेट में जो बच्चा है मैं उसको तेरे लिए आज़ाद करती हूँ, ये मेरे लिए नहीं है, मैंने इससे कोई दुनियावी फ़ायदा नहीं लेना,
ये मेरा सहारा बनने के लिए नहीं आ रहा दुनिया में, ये मैं तेरे लिए इसको आज़ाद करती हूँ अपने आप से, और तू इसको मुझसे कबूल फरमा ले। और वो बेवा भी थी, उनके हस्बैंड की डेथ के बाद भी उन्होंने अपनी कमिटमेंट में कोई कमी नहीं आने दी, और फिर जब बेटा के बजाय बेटी पैदा हुई तो भी वो उसको लेकर चली। और एक औरत की तब की हुई कुर्बानी कहाँ तक जाके पहुँचती है? मरियम अलैहिस्सलाम, फिर ईसा अलैहिस्सलाम, और फिर कयामत से पहले ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल सानी सारी दुनिया के जो सारी दुनिया का जो बिगाड़ है उसको दुरुस्त करने का बायस बनेगा, वो भी यही हस्ती जिसके पीछे उसकी माँ और उसकी नानी है। सुभान अल्लाह। और याद करो जब फरिश्तों ने कहा, ऐ मरियम बेशक अल्लाह ने तुझे चुन लिया है और तुझे पाकीज़गी अता की है और दुनिया भर की औरतों में से तुझे मुंतखब कर लिया है। हदीस में हज़रत मरियम रदी अल्लाह ताला अन्हा के साथ हज़रत खदीजा रदी अल्लाह अन्हा को भी खैरुन्निसाइहा यानी सब औरतों में से बेहतर कहा गया है, और बाज़ हदीस में चार औरतों को कामिल करार दिया गया है, मरियम अलैहिस्सलाम, फिरौन की बीवी आसिया, खदीजा रदीला अन्हा, और हज़रत आयशा रदीला ताला अन्हा की बाबत फिर फरमाया कि उनकी फजीलत दीगर तमाम औरतों पर ऐसे है जैसे सरीद को तमाम खानों पर फौकियत हासिल होती है। और एक और सुनन तिर्मिज़ी की रवायत में फ़ातिमा रदीला ताला अन्हा बिनत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी फजीलत वाली औरतों में शामिल किया गया है। ऐ मरियम अपने रब की फरमा बरदारी कर, सजदा कर और रुकू करने वालों के साथ रुकू कर। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये गैब की खबरें हैं जो हम आपकी तरफ वही करते हैं, और आप उस वक्त उनके पास मौजूद न थे जब वो अपने कलम डाल रहे थे कि उनमें से कौन मरियम का सरपरस्त हो, और ना आप उस वक्त उनके पास थे जब वो बाहम झगड़ रहे थे। जब फरिश्तों ने कहा, ऐ मरियम बेशक अल्लाह तुझे अपनी तरफ से कलिमे की खुशखबरी देता है, उसका नाम मसीह ईसा इब्ने मरियम होगा, वो दुनिया और आखिरत में बड़ा मर्तबे वाला और अल्लाह के करीबी बंदों में से होगा, और वो लोगों से कलाम करेगा माँ की गोद में और बड़ी उम्र में भी, और नेकूकारों में से होगा। बनी इसराइल में से माँ की गोद में सिर्फ तीन बच्चों ने कलाम किया, ईसा अलैहिस्सलाम, फिर बनी इसराइल के जो एक जुरैज नामी राहिब था उस पर जब एक बोहतान लगाया एक बदकार औरत ने, तो उसका जो बच्चा है उसने गवाही दी थी जुरैज की पाकदामनी की, और फिर वो शीरख्वार बच्चा जो एक खुश वजा सवार और एक लौंडी की हालत इजार देखकर बोला था, और माँ के पूछने पर जिसने दोनों की वजाहत भी की थी। ये सही बुखारी की रवायत है। मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ रब मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा हालांकि मुझे किसी शख्स ने छुआ तक नहीं? फरिश्ते ने कहा, इसी तरह अल्लाह जो चाहता है पैदा करता है, जब वो किसी काम का फैसला कर लेता है तो उसे सिर्फ ये कहता है कि हो जा तो वो हो जाता है, और अल्लाह उसे किताब व हिकमत और तौरात और इंजील की तालीम देगा। यहाँ पर बाज़ जो हमारे मुफस्सरीन हैं वो ये लिखते हैं कि तौरात और इंजील की तालीम तो उन्होंने दी, तो किताब और हिकमत की तालीम क्या है? तो ये उनके नुज़ूल सानी की तरफ एक इशारा है कि जब वो आएंगे तो फिर वो बहैसियत नबी नहीं आएंगे बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती बनकर आएंगे और किताब व हिकमत की तालीम देंगे यानी कुरान व हदीस की। अल्लाहु आलम। और उसे बनी इसराइल की तरफ अपना रसूल मुकरर करेगा, वो कहेगा बेशक मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की निशानियां लेकर आया हूँ। यहाँ पर आगे अब ईसा अलैहिस्सलाम के जो मुजज़ात हैं वो बताए जा रहे हैं, और ईसा अलैहिस्सलाम को जो मुजज़ात दिए गए थे फिज़िकल वो बहुत ही हाई ऐसे लेवल के थे, और ख़ास तौर पर वो मेडिसिन के मुकाबले में बहुत बड़ा चैलेंज बन के आए थे, क्योंकि उस वक्त ये जो यूनानी तिब है वो, क्योंकि ये नहीं कि ग्रीक्स के बहुत ज़्यादा इम्प्रेस थे ना ग्रीक्स की मेडिसिन से उस वक्त के लोग, तो ऐसी चीज़ें ऐसे मुजज़ात के जो ये ग्रीक मेडिसिन उसको हैंडल नहीं कर सकती थी। तो बेशक मैं तुम्हारे लिए गारे से परिंदे की शक्ल बनाता हूँ,
फिर उसमें फूंक मारता हूँ तो अल्लाह के हुक्म से वो वाकई परिंदा बन जाता है, और मैं अल्लाह के हुक्म से पैदाइशी अंधे और बरस वाले को अच्छा करता हूँ और मुर्दों को जिंदा करता हूँ, और मैं तुम्हें बताता हूँ जो कुछ तुम खाते हो और जो अपने घरों में जखीरा करते हो, बेशक उसमें तुम्हारे लिए बहुत बड़ी निशानी है अगर तुम मोमिन हो। और मैं उसकी तस्दीक करता हूँ जो तौरात मुझसे पहले नाजिल की गई है, और ताकि मैं तुम्हारे लिए बाज़ वो चीज़ें हलाल कर दूँ जो तुम पर हराम कर दी गई थीं, और मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की निशानी लेकर आया हूँ, चुनांचे तुम अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो, बेशक अल्लाह मेरा और तुम्हारा रब है, चुनांचे उसी की इबादत करो, यही सीधा रास्ता है। फिर जब ईसा अलैहिस्सलाम ने उनमें कुफ्र महसूस किया तो उनसे कहा, अल्लाह की राह में कौन मेरा मददगार बनेगा? हवारियों ने कहा, हम अल्लाह के अंसार हैं, हम अल्लाह पर ईमान लाए हैं, और तू गवाह रह कि हम फरमा बरदार हैं। ए हमारे रब, हम उस पर ईमान लाए हैं जो तूने नाजिल किया, और हमने रसूल की पैरवी की, फक्तुबना माशाहिदीन, चुनांचे हमें गवाही देने वालों में ही लिख ले। और उन्होंने तदबीर की, और अल्लाह ने भी तदबीर की, और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत में कोई कसर न छोड़ी बनी इसराइल ने, और ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करवाने की कोशिश की एक तदबीर के तहत, और अल्लाह सुबहानु व ताला ने तदबीर की, ईसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया। सुबहान अल्लाह। जब अल्लाह ने कहा, ऐ ईसा, बेशक मैं तुझे पूरा ले लूँगा और अपनी तरफ उठा लूँगा। और ये कुरान का ये बयान है कि जहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम के जिंदा आसमान पर उठाए जाने का जिक्र है, और फिर कयामत के करीब ये मुतवातिर अहादीस हैं कि आप अलैहिस्सलाम का दोबारा नुजूल होगा। वैसे ये है कि आप बाकी अंबिया रसूल के लिए भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ सकते हैं। एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, वो जमाना करीब है कि मरियम के बेटे ईसा तुम लोगों में आदिल हुक्मरान बनकर उतरेंगे, वो सलीब को तोड़ देंगे, खिंजीर को ख़त्म कर देंगे, जिज़िया को मौकूफ कर देंगे, और माल इस कसरत से होगा कि उसे कोई आदमी कबूल नहीं करेगा, और एक सजदा दुनिया और माफी हाथ से बेहतर होगा। ये सही बुखारी की हदीस है। और इसी तरह से सही बुखारी ही की रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा जब मरियम के बेटे तुम में उतरेंगे और तुम्हारा इमाम तुम्हारी कौम में से होगा। ये महदी हैं। और इन काफिरों से तुझे पाक कर दूंगा, और जिन लोगों ने तेरी पैरवी की उन्हें काफिरों पर कयामत तक गालिब रखूंगा, फिर तुम्हें मेरी ही तरफ लौट कर आना है, और मैं तुम्हारे दरमियान उन बातों का फैसला कर दूंगा जिनमें तुम इख्तिलाफ करते थे। फिर जिन लोगों ने कुफर किया उन्हें मैं दुनिया और आखिरत में सख्त अजाब दूंगा, और उनके लिए कोई मददगार ना होगा। लेकिन जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए तो अल्लाह उन्हें उनका पूरा पूरा अजर देगा, और अल्लाह जालिमों को पसंद नहीं करता। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो हम आपको पढ़कर सुनाते हैं आयतें हैं और हिकमत वाली नसीहत है। बेशक अल्लाह के नज़दीक ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल आदम की सी है। आदम अलैहिस्सलाम तो माँ और बाप दोनों के बगैर बने हैं, और हव्वा अलैहिस्सलाम पसली से निकली हैं, और अगर वो आदम अलैहिस्सलाम की पसली से निकली हैं तो फिर वो माँ के बगैर पैदा हुई हैं। तो फिर एक ईसा अलैहिस्सलाम ही क्यों जिनको तुमने इलाह बना लिया? अल्लाह ने उसे मिट्टी से पैदा किया, फिर उससे कहा कि हो जा, तो वो हो गया। ये आपके रब की तरफ से हक है, लिहाजा आप शक करने वालों में से ना हो। फिर इल्म आ जाने के बाद जो कोई ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक आपसे झगड़ा करे तो आप कह दीजिए, आओ हम और तुम अपने अपने बेटों को और अपनी अपनी औरतों को बुला लें और खुद भी हाजिर हों, फिर गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआ करें कि झूठों पर अल्लाह की लानत हो, बेशक यही बयान सच्चा है और अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और बेशक अल्लाह ही गालिब और हिकमत वाला है, खूब हिकमत वाला है। ये जो आयात हैं इनको आयात मुबाहिला कहा जाता है, और नजरान से सन 9 हिजरी में, सन 10 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, 9 हिजरी में नजरान से, जो कि एक ईसाइयों का इलाका था, एक वफद आया, तो आपने उनके सामने ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो दुरुस्त तालीमात कुरान में दी गई हैं वो उनके सामने रखी, और उनके शकूक व शुबहात को और उनके गलत अकायद को उनके ऊपर वाज़े किया,
वो दिल में समझ गए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच फरमा रहे हैं, लेकिन वो मानने को तैयार ना हुए। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि ठीक है, अगर तुम नहीं मानते तो आप फिर मुबाहला करते हैं। तो क्योंकि उसमें ये होता है कि सब अपने अपने फैमिलीज़ को भी लेकर आ जाते हैं और फिर अल्लाह से दुआ करते हैं कि जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत हो। अब ये लोग अग्री तो कर गए, लेकिन नेक्स्ट डे ये वहाँ से निकल गए और ये मुबाहला के लिए आए ही नहीं। फिर अगर वो मुंह मोड़ें तो बेशक अल्लाह फसाद करने वालों को खूब जानता है। आप कह दीजिए, ऐ अहले किताब, ऐसी बात की तरफ आओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान यकसां है, और वो यकसां बात क्या है? अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, ये कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करें। हर नबी ने तौहीद ही की तालीम दी है और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराएं, और हम में से कोई अल्लाह के सिवा किसी को रब ना बनाए। फिर अगर वो मुंह मोड़ें, आप देखें ये बहुत ही एक ज़बरदस्त एक अंदाज़े बयान है कुरान का कि जब अल्लाह को छोड़कर किसी और की इताअत की जाती है तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, तुमने उसको रब बना लिया है। हालांकि हम ये कहते हैं कि अल्लाह हमारा रब है, अल्लाह हमारा रब है, और उसके साथ जब हम मानते किसी और की हैं तो हम ये बिल्कुल मानने को तैयार नहीं होते कि हम हमारा रब अल्लाह नहीं है, कोई और है। लेकिन अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि तुम लोग अल्लाह के सिवा दूसरों को रब बनाते हो। फिर अगर वो मुंह मोड़े तो तुम कह दो, इस बात के गवाह रहो कि बेशक हम अल्लाह के फरमा बरदार हैं। ए अहले किताब, तुम इब्राहिम के बारे में क्यों झगड़ते हो, हालांकि तौरात और इंजील तो उसके बाद ही नाजिल की गई हैं। क्या तुम अकल नहीं रखते? आगाह रहो, तुम वो लोग हो कि तुमने इस बात में झगड़ा किया जिसका तुम्हें कुछ इल्म था, तो अब तुम उस चीज की बाबत क्यों झगड़ा करते हो जिसका तुम्हें कुछ इल्म ही नहीं है? अल्लाह ही जानता है, तुम नहीं जानते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना तो यहूदी थे और ना नसरानी, बल्कि वो सिर्फ हक परस्त फरमा बरदार थे और वो मुशरिक नहीं थे। उनका ताल्लुक किसी फिरके से नहीं था और वो अपने आप को क्या कहते थे, वो अपने आप को मुस्लिम कहते थे। बेशक इब्राहिम अलैहिस्सलाम से करीब तर वही लोग हैं जिन्होंने उनकी पैरवी की, फिर ये नबी और मोमिन लोग, यानी पहले तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने के वो लोग जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रास्ते पर चले, और नंबर टू कौन है इब्राहिम अलैहिस्सलाम का सबसे ज़्यादा हकदार? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले ईमान, और अल्लाह मोमिनों का दोस्त है। अहले किताब में से एक गिरोह तुम्हें गुमराह करना चाहता है जबकि वो अपने आप ही को गुमराह कर रहे हैं और वो शऊर नहीं रखते। ऐ अहले किताब, तुम अल्लाह की आयतों का इनकार क्यों करते हो हालांकि तुम खुद उनकी सच्चाई के गवाह हो? ऐ अहले किताब, तुम हक को बातिल के साथ क्यों खल्त मल्त करते हो, यानी हक तुम्हारे सामने आ चुका है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी रसूल हैं जिनका हम इंतज़ार कर रहे थे, और तुम जानते बूझते हक को छुपाते हो। और अहले किताब में से एक गिरोह ने अपने लोगों से कहा, मुसलमानों पर जो चीज़ नाजिल की गई है उस पर तुम सुबह ईमान लाओ और शाम को उसका इनकार कर दो ताकि वो भी ईमान से फिर जाएं। ये एक साजिश थी कि बड़े से बड़ा एक उनका कोई जो था ना रैबाए या कोई, वो ईमान लाने का दावा करता और शाम को कहता कि मैं रहा हूँ इनके साथ, मैं बड़ी नेकनीयती से ईमान लाया था लेकिन मुझे इनमें कोई ठीक बात नज़र नहीं आई, तो भाई मैं तो वापस अपने दीन में आ गया हूँ, ताकि मुसलमानों की जो एक हवा बन रही थी वो उखड़ जाए। लेकिन ये साजिशें सब की सब इन लोगों के अपने ही ऊपर पड़ी। और तुम उसी का यकीन करो जो तुम्हारे दीन का पैरोकार है, ये था यहूद का एजेंडा। आप कह दीजिए, हकीकी हिदायत तो अल्लाह ही की हिदायत है, यानी कोई यहूदी है, ईसाई है, या कोई भी अपने आप को किसी भी फिरके का करार देता है तो असल हिदायत तो क्या है, इन्नल हुदा हुदल्लाह, वो है जो अल्लाह की तरफ से आई हुई है। और कहते हैं, मत मानो कि किसी को वैसी चीज मिल सकती है जो तुम्हें मिली है या जिससे वो तुम्हारे रब के हाँ तुम पर हुज्जत कायम कर सकें। कह दीजिए, बेशक फजल अल्लाह के हाथ में है, वो जिसको चाहता है अता करता है, और अल्लाह वसत वाला खूब जानने वाला है। वो खास करता है अपनी रहमत से जिसे चाहे, और अल्लाह बड़े फजल वाला है।
और अहले किताब में से बाज वो हैं कि अगर आप उनके पास ख़जाने का ढेर अमानत रखें तो वो भी आपको अदा कर देंगे, और उनमें से बाज वो हैं कि अगर आप उनके पास एक दीनार अमानत रखें तो वो आपको अदा नहीं करेंगे इल्ला ये कि आप हमेशा उनके सर पर खड़े रहें। ये इसलिए कि वो कहते हैं कि हम पर उम्मीयों यानी अरबों की बाबत कोई गुनाह नहीं। अमूमन ये जो यहूद थे ये कहते थे कि ये बाकी सब जो लोग हैं असल में इंसान तो हम हैं, बाकी तो जेंटाइल्स हैं, हमारी ग़ुलामी के लिए और इंसान नुमा हैवान अल्लाह ताला ने बना दिए तो इनके साथ हम कुछ भी कर लें, इनका माल हड़प कर जाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और नसारा की तारीफ़ है क्योंकि इन लोगों के यहाँ अमानतदारी, दियानतदारी, लोगों से ज़रा मोहब्बत, नरमी ज़्यादा पाई जाती थी, और वो जानते बूझते अल्लाह पर झूठ बांधते हैं। हाँ मुआख़ज़ा होगा अलबत्ता जो शख्स अपना अहद पूरा करे और अल्लाह से डरे तो बेशक अल्लाह मुत्तकियों को पसंद करता है। बेशक जो लोग अल्लाह का अहद और अपनी कस्में थोड़ी कीमत के बदले बेच डालते हैं उन लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा ना होगा, और क़यामत के रोज़ अल्लाह उनसे कलाम नहीं करेगा और ना उनकी तरफ देखेगा और ना उन्हें पाक करेगा, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। सुभान अल्लाह, अल्लाह का अहद और अल्लाह की आयतों को थोड़ी कीमत के बदले बेच डालना, जो अपने जिम्मे थी, जो कमिटमेंट थी, थोड़े से पैसे लिए और उस कमिटमेंट से निकल गए और दीन का नुकसान किया, तो ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। ना अल्लाह कलाम करेगा, ना देखेगा, ना पाक करेगा, ना तस्किया करेगा, और दर्दनाक अजाब के हकदार ठहरेंगे। और बेशक इनमें से एक गिरोह किताब पढ़ते हुए जबान को मरोड़ता है ताकि तुम उसे किताब का हिस्सा समझो, हालांकि वो किताब में से नहीं है। ये बात पीछे गुजर चुकी ना, और कहते हैं कि ये अल्लाह की जानिब से है हालांकि वो अल्लाह की जानिब से नहीं है, और वो जानबूझकर अल्लाह पर झूठ घड़ते हैं। किसी शख्स को लायक नहीं कि अल्लाह उसे किताब और हिकमत और नबुव्वत अता करे फिर वो लोगों से कहे कि तुम अल्लाह को छोड़ कर मेरे बंदे बन जाओ। ये किसी के लिए भी जायज़ नहीं कि वो लोगों को अल्लाह से जोड़ने की बजाय अपने से जोड़े और अपने गिर्द एक हलका इकट्ठा कर ले, अपने खुशामदियों का नज़रें न्याजें उनसे ले, अपने आप को, अपनी जाह, अपनी दौलत, हर चीज़ में इजाफा करवाए। तो उसका जो असल नियत क्या होनी चाहिए कि वो लोगों को कहे कि तुम रब वाले बनो, रब्बानी बनो, और वलाकिन कूनू रब्बानीयीन, रब्बानी बनो। और रब्बानी कौन होता है? वो आलिम जो अपने इल्म पर अमल करता हो, बा अमल आलिम, ठीक है, और जो लोगों की इस्लाह का काम करता हो, क्योंकि तुम उस किताब की तालीम देते हो और ख़ुद भी इसे पढ़ते हो, और वो तुम्हें ये हुक्म नहीं देगा कि तुम फरिश्तों और नबियों को रब बना लो। क्या वो तुम्हें कुफर का हुक्म देगा जबकि तुम मुसलमान हो चुके? और याद करो जब अल्लाह ने तमाम नबियों से अहद लिया था कि जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत अता करूं फिर तुम्हारे पास कोई रसूल आए जो इस किताब की तस्दीक करता हो जो तुम्हारे पास है, तो तुम्हें उस पर ईमान लाना होगा और उसकी मदद करनी होगी। अल्लाह ने फरमाया, क्या तुम इकरार करते हो और उस पर मेरा अहद कबूल करते हो? उन्होंने कहा, हमने इकरार किया। अल्लाह ने फरमाया, तो तुम लोग गवाह रहना और मैं भी तुम्हारे साथ गवाह हूँ। फिर उसके बाद जो भी मुंह मोड़ेगा तो ऐसे लोग ही नाफरमान हैं। अफ़ग़ैर दीन अल्लाह यबगून वलहु अस्लम मन फिस्समावाति वल अर्द तौअन व करहन व इलैहि युरजऊन। क्या वो लोग अल्लाह के दीन के सिवा कोई और दीन चाहते हैं, कोई और तरीका ज़िंदगी चाहते हैं? इनको अगर अल्लाह के अलावा या इस्लाम के अलावा कोई और दीन चाहिए तो इनको पता होना चाहिए कि ज़मीन व आसमान का दीन तो इस्लाम ही है, तो फिर इनको कहीं और निकल के जाना पड़ेगा। क्या ये कोई और सरजमीन ऐसी तलाश कर सकते हैं कि जहाँ पर अल्लाह का हुक्म ना चलता हो? क्या वो लोग अल्लाह के दीन के सिवा कोई और दीन चाहते हैं? हालांकि आसमानों और ज़मीन में जो कोई भी है वो चाहते और ना चाहते हुए भी अल्लाह का फरमा बरदार है और उसी की तरफ सबको लौट कर जाना है। قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط
وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. आप कह दीजिए, हम अल्लाह पर ईमान लाए और उस पर भी जो कुछ हम पर नाजिल किया गया और जो इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब और उनकी औलाद पर नाजिल किया गया और उन किताबों पर भी जो मूसा, ईसा और दूसरे नबियों अलैहिस्सलाम को उनके रब की तरफ से दी गईं, हम उनमें से किसी एक के दरमियान भी फ़र्क नहीं करते और हम उसी अल्लाह के फरमाबरदार हैं। और जो इस्लाम के सिवा कोई और दीन तलाश करेगा तो उससे हरगिज कबूल ना किया जाएगा। सुबहानअल्लाह, बाकी पैगंबर अपनी अपनी कौम के लिए आए, उनकी तालीम सिर्फ उन्हीं के दौर की थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम कयामत तक के लिए है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से एक साफ़ सुथरा दीन पेश किया, अब उम्मत की जिम्मेदारी है कि वो उसी साफ़ सुथरे दीन को आगे पहुँचाए। कयामत के दिन आमाल को कुरान और सुन्नत से परखा जाएगा। हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की कसम खाकर फरमाया, इस उम्मत के यहूद नसारा में से जो भी मेरे बारे में सुने और फिर मेरे लाए हुए पैगाम को माने बगैर मर जाए तो वह हमेशा के लिए दोस्ती होगा। ये सही मुस्लिम की हदीस है। और वो आखिरत में खसारा पाने वालों में से होगा। अल्लाह उन लोगों को कैसे हिदायत देगा जो ईमान लाने के बाद काफिर हो गए, जबकि वो गवाही दे चुके कि बेशक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरहक हैं और उनके पास वाज़े निशानियां आ चुकी हैं और अल्लाह जालिम कौम को हिदायत नहीं देता। उन लोगों की सज़ा यही है कि उन पर अल्लाह की, फरिश्तों की और सब लोगों की लानत है। अल्लाह माफ़ करे ऐसे अंजाम से कि इंसान लानत का मुस्तहिक हो जाए। वो इस लानत में हमेशा रहेंगे, उनसे अजाब ना तो हल्का किया जाएगा और ना उनको मोहलत ही दी जाएगी, मगर जिन लोगों ने इसके बाद तौबा करके अपनी इस्लाह कर ली, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत रहम करने वाला है। बेशक जिन लोगों ने ईमान लाने के बाद कुफ्र किया, फिर वो कुफ्र में बढ़ते गए, उनकी तौबा हरगिज़ कबूल नहीं की जाएगी और वही लोग गुमराह हैं। बेशक जिन लोगों ने कुफर इख्तियार किया और हालत कुफर में मरे, उनमें से किसी से ज़मीन भर सोना भी कबूल नहीं किया जाएगा अगरचे वो फिदिये में देना चाहे। इन्हीं लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है और उनका कोई मददगार नहीं होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला कयामत के दिन दोजख का सबसे हल्का अजाब पाने वाले से पूछेगा, अगर तुझे रूए ज़मीन की सारी चीज़ें मिल जाएँ, सारी दौलत दुनिया की मिल जाए, तो क्या तुम फिदिया में दे दोगे, यानी अपने आप को छुड़ाने के लिए? तो वह कहेगा कि हाँ, मैं बिल्कुल दूंगा। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मैंने तुझसे इससे ज़्यादा आसान चीज़ का मुतालबा किया था जब तू आदम की पीठ में था, यानी अभी तो पैदा भी नहीं हुआ था, कि मेरे साथ किसी को शरीक ना करना, लेकिन तू मेरे शिर्क पर मुसर रहा उस दुनिया में और तूने अल्लाह की नाफरमानी की। ये सही बुखारी की हदीस है। لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. سبحان اللہ, چوتھے پارے کی ابتدا ایک انتہائی خوبصورت آیت سے اور پھر یہ کہ ایک انتہائی خوبصورت حکم جو کہ ہمارے ایمان کا چیک بنا دیا گیا ہے, اور وہ کیا ہے کہ تم ہرگز بر تک نہیں پہنچ سکتے. بر वसत, खैर कसीर, जन्नत का एक नाम, नेकी की तरफ हर वक्त मैलान होना, तो इस चीज़ को तुम नहीं पहुंच सकते, ऐसी बेहतरीन भलाई को तुम नहीं पहुंच सकते जब तक उन चीज़ों में से अल्लाह की राह में खर्च ना करो जिन्हें तुम पसंद करते हो, चाहे वो आपका माल है, चाहे वो आपकी औलाद है, चाहे वो नींद है, चाहे वो रूटीन है, ठीक है, कोई पोजेशन है जिससे आपको जज्बाती लगाव है, या वो बहुत कीमती है, वो बहुत ज़्यादा बेश कीमत है, और वो जब आप उससे मोहब्बत के बावजूद और या फिर उसके
अपनी ज़रूरत के बावजूद जब आप वो किसी को दे देते हैं तो फिर ये प्रूफ है इस चीज़ का कि हाँ वाकई आप नेकी के आला दर्जे पर पहुँचने वाले हैं। ये आयात जब उतरी तो सहाबा में से कोई भी ऐसा नहीं था कि जिसने कुछ ना दिया हो। और अब यहाँ पर आप देखिए कि फरमाया गया है मिम्मा तुहिब्बून, उसमें से कुछ दे दो जिसको तुम पसंद करते हो। और अगर अल्लाह ताला चाहते तो ये भी फरमा सकते थे कि हर वो चीज़ जो तुम्हें पसंद आती है वो दे दो, उसको अपने पास मत रखो। ऐसा नहीं फरमाया, लेकिन कभी ना कभी कोई ना कोई चीज़ वो भी दे दिया करो जो तुम्हें पसंद हो। सहाबा इकराम के बारे में आता है, अबू तलहा अंसारी रदिल्लाहु ताला अन्हु, उनका वाक्या हो सकता है आपने सुन रखा हो। उनका एक बाग था बैरहा नामी, और ये उम्मे सुलेम रदिल्लाहु ताला अन्हा के शौहर थे और बड़े अमीर थे। और इनका जो बाग था उसके अंदर एक चश्मा भी था, कुआं था, गालिबन कुआं था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें तशरीफ़ ले जाते, वहाँ पर पानी पीते, थोड़ी देर आराम किया करते थे। जब ये आयत नाजिल हुई, अब आप सोचें कि इतना लश फ्लरिशिंग बाग अपना जाती कितना पसंद होता है इंसान को, तो जब ये आयत उतरी तो वो लोग इतने सच्चे थे कि कोई सेकेंड बेस्ट पर राजी नहीं हुआ। फिर वो अपनी टॉप मोस्ट जो थी ना पसंद की चीज़ वही लेकर आए। तो अबू तलहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ करने लगे कि मेरे पास सबसे प्यारा मेरा यही बाग है, मैं आपको गवाह बनाता हूँ कि मैं इसे फ़ी सबीलिल्लाह सदका करता हूँ, और अल्लाह ताला मुझे उसकी भलाई अता करे और अपने पास मेरे लिए इसको ज़खीरा कर ले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार है इसे जिसे चाहें दे दें और जिस तरह चाहें इसको तकसीम कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए और फरमाया कि मुसलमानों को इससे बहुत फ़ायदा पहुँचेगा, लेकिन तुम इसे अपने रिश्तेदारों में तकसीम कर दो। अब बिर में देने का एक जो स्पिरिट है वो ये भी समझ आई कि आप अपने कोई बहुत अच्छी सी चीज़ निकालें और चाहे तो अपने बेटे को दे दें, चाहे तो अपनी बेटी को दे दें, उसकी पोजेशन में दे दें, उसकी मिल्कियत में दे दें, उसका बना दें उसको, ठीक है। इसी तरह से जैद बिन हारिसा ने जब ये आयत सुनी तो उनको अपना एक घोड़ा अपनी पोजेशंस में सबसे ज़्यादा अजीज़ था, तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस घोड़े पर उनके बेटे उसामा बिन जैद को सवार करा दिया। तो उनको ज़रा मलाल आया कि मैंने तो अल्लाह के रास्ते में दिया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने उसे कबूल कर लिया और अब ये तुम्हारा बेटा इसको इस्तेमाल करेगा। तो इससे आप देखें कि एक बहुत तरबियत का कितना खूबसूरत अंदाज़ है कि सिबलिंग्स में एक दूसरे को बिर के लेवल पर तोहफा देने की एक पेरेंट्स को चाहिए कि उनके अंदर ये तरबियत डालें, ये आदत डालें कि इस तरह से आपस में मोहब्बत भी बढ़ती है। और फिर सिर्फ सिबलिंग्स नहीं, ये जो बाग तकसीम हुआ था ये तो सातवीं नस्ल तक के रिश्तेदारों में डिवाइड हुआ था अबू तलहा अंसारी रदिल्लाहु ताला अन्हु का। इसी तरह हज़रत उमर रदिल्लाहु अन्हु कहने लगे कि मुझे अपनी खैबर की ज़मीन बहुत पसंद है, मैं उसे फ़ी सबीलिल्लाह देता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसे वक्फ़ कर दो, ये पहला ट्रस्ट है जो इस्लाम में बना था, और उसका फल अल्लाह की राह में दे दिया करो। और इसी तरह मुख्तलिफ जो सहाबा हैं उन्होंने हर किसी ने इसके ऊपर एक्ट अपॉन किया, और हमें भी चाहिए कि हम इसके ऊपर एक्ट करें। और आज अगर हमने इसको पढ़ लिया है तो समेना व अताना के तहत आज ही हम में से हर एक अपनी कोई ना कोई पसंद की चीज़, चाहे अपनी बेटी को दे दें, चाहे बहू को दे दें, चाहे दोस्त को दे दें, नेबर को दे दें, कहीं दे दें, लेकिन कहीं ना कहीं उसको ज़रूर दे दें। और कोशिश करें कि अगर किसी ऐसे रिश्तेदार को देते हैं कि जिससे आपका जो है वो बेहतर आएंगे होंगे आपके ताल्लुकात, तो फिर ये मज़ीद दोहरी नेकी हो जाएगी। और जो कुछ भी तुम खर्च करोगे बेशक अल्लाह उसे खूब जानने वाला है। बनी इसराइल के लिए तमाम खाने हलाल थे सिवाय उन चीज़ों के जिन्हें तौरात नाजिल होने से पहले याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर हराम कर लिया था।
ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए कि तुम तौरात ले आओ और उसे पढ़ो अगर तुम सच्चे हो। उसके बाद जिसने अल्लाह पर झूठ बांधा वही लोग जालिम हैं। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ लाए तो कुछ चीज़ें ऐसी थीं कि यहूद के यहाँ हराम थीं, जैसे ऊँट का गोश्त वगैरह। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको हलाल करार दिया तो इनको ये एतराज़ हुआ कि ये हमारी शरीयत के अगेंस्ट क्यों जा रहे हैं। तो उन्हें ये बताया जा रहा है कि ये सब कुछ चीज़ें तो असलन हलाल थीं और कुछ चीज़ें याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी किसी सेहत की वजह से या किसी भी वजह से उसको अपने ऊपर हराम किया था, वो दरअसल शरण हराम नहीं थी। कह दीजिए अल्लाह ने सच कहा, बस तुम मिल्लत इब्राहिम की पैरवी करो जो हक परस्त था और मुशरिकीन में से न था। इन अव्वल बैतिन वुदिअ लिन्नासी लल्लज़ी बिबक्का मुबारकं वहुदल लिलआलमीन फीही आयातुम बय्यिनातुम मकामु इब्राहिम वमन दखलहु कान आमिना वलिल्लाहि अलन्नासी हिज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला वमन कफरा फइन्नल्लाहा गनीयुन अनिलआलमीन। बेशक अल्लाह का पहला घर जो लोगों के लिए मुकरर किया गया वही है जो मक्का में है। बैतुल मक़दस बाद में हुआ है तामीर और अल्लाह की मशीयत के तहत कुछ अरसा ये किबला रहा है, वरना असल पहला दुनिया के बुतकदों में पहला वो घर खुदा का सो वो मक्का है। हम पासबाँ हैं इसके, वो पासबाँ हमारा। वो तमाम दुनिया के लिए बड़ी बरकत और हिदायत वाला है। अल्लाह का घर बड़ी बरकतों वाला घर है, सुभान अल्लाह। और इसमें हिदायत है और इसमें वाज़े निशानियां हैं और इसमें मकाम इब्राहिम है, और जो उसमें दाखिल हो जाए वो अमन वाला हो जाता है। कैसा अमन आ जाता है, इंसान को घर याद ही नहीं रहता और फिर वहाँ से आकर भी बार बार उधर ही जाने को दिल चाहता है। और उसकी बरकतें देखें, वहाँ पर मुसलसल इबादत हो रही है। दुनिया में ज़मीन का ये हिस्सा दिन रात अल्लाह ताला की इबादत के लिए अलग कर दिया गया है, मुख्तस कर दिया गया है। आप देखें बाकी दुनिया के किसी हिस्से में ऐसा नहीं होता कि दिन रात 24 घंटे अल्लाह ताला की इबादत हो रही हो। वहां पे तवाफ हो रहा होता है, नवाफिल हो रहे होते हैं, इबादात, जिक्र, अजकार, दुआएं, फरियादें, कैसे कैसे रो रो के लोग, हर खित्ते के लोग, हर रंग के लोग, हर नस्ल के लोग वहां पर इबादत कर रहे होते हैं। और फिर इसी तरह ये कि हदीस में आता है कि पै दर पै हज और उम्रा करने से फ़क्र और गुनाह ख़त्म हो जाते हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला इस घर को खुला और आबाद रखे। और फिर फरमाया कि गुनाह इस तरह ख़त्म होते हैं जैसे भट्टी लोहे को सोने और चांदी के मैल को ख़त्म कर देती है। हदीस में ये भी आता है कि हाजी का ऊंट कोई पांव नहीं उठाता और ना हाथ रखता है, मगर उसके बदले उस पे सवार होने वाले की एक नेकी लिख दी जाती है या उसकी एक बुराई मिटा दी जाती है या उसकी वजह से एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है। अब आप देखें कि या अब ऊंट नहीं है, जहाज़ हैं, तो आप टिकट ख़रीदते हैं, जहाज़ में होते हैं, वहाँ पे मशक्क़त, फिर लैंडिंग, फिर इमिग्रेशन, फिर आप बसों में बैठते हैं, मक्का जाते हैं, ये सारी चीज़ें, ये सारी एग्जर्शन, सारी फटीग आपके गुनाहों की माफ़ी और दर्जात की बुलंदी का बायस बनती है। और अल्लाह ने इन लोगों पर बैतुल्ला का हज फ़र्ज़ किया है। अल्लाह सुबहान व ताला ने हज फ़र्ज़ किया है और हज ना करना कुफ्रान नेमत है। हज इस्लाम के अरकान में से है। जो इसकी तरफ सफ़र करने की ताकत रखते हों और जिसने कुफर किया तो बेशक अल्लाह सारी दुनिया से बेपरवाह है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, ऐ अहले किताब, तुम अल्लाह की आयतों का इनकार क्यों करते हो? अल्लाह उस पर गवाह है जो कुछ तुम करते हो। कह दीजिए, ऐ अहले किताब, तुम उस शख्स को अल्लाह के रास्ते से क्यों रोकते हो जो ईमान ले आया? तुम चाहते हो कि वो टेढ़े रास्ते पर चले, हालांकि तुम खुद उसके सीधी राह पर होने के गवाह हो, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुम अहले किताब के एक फरीक की बात मानोगे तो वो तुम्हारे ईमान लाने के बाद तुम्हें काफिर बनाकर छोड़ेंगे, तुम्हें तुम्हारे दीन से हटा के दम लेंगे। वकैफ तकफुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि व फीकुम रसूलुहु,
और तुम कैसे कुफर कर सकते हो जबकि तुम्हें अल्लाह की आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं और तुम्हारे अंदर उसका रसूल मौजूद है। और जो शख्स अल्लाह के दीन को मजबूती से पकड़ ले तो उसे सीधे रास्ते की तरफ हिदायत मिल जाती है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ज़बरदस्त जो है आयात आगे आ रही हैं। या अय्युहल्लज़ीन आमनुत्तकुल्लाह हक्क तुकातिही वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से इस तरह डरो जिस तरह उससे डरने का हक है, तकवा इख्तियार करो, तकवा इख्तियार करो जैसा कि उसके तकवा इख्तियार करने का हक है, और उसी तकवा पर तुम मौत तक कायम रहो। तुम्हें मौत ना आए मगर इस हालत में कि तुम मुसलमान हो। तकवा क्या है? वाव काफिया से, और इसका मानी है बचना, और बेसिकली गुनाहों से बचना। आप देखिए, एक चीज़ होती है कि आप नेकी के काम करते हैं और आप बड़े अच्छे अच्छे से काम करते हैं, आप सोशल वेलफेयर के काम करते हैं, लेकिन आप उसके साथ साथ गुनाह भी करते हैं। ठीक है, आप गीबत भी कर लेते हैं, आप झूठ भी बोल लेते हैं, आप खयानत भी कर लेते हैं, लेकिन आप जस्टिफिकेशन क्या देते हैं कि मैं बहुत नेक काम कर रही हूँ। तो तकवा क्या है? तकवा है गुनाहों को छोड़ना। सिर्फ नेकी करना काफ़ी नहीं है, गुनाहों को भी छोड़ना है, तब तकवा हासिल होगा। फिर गुनाहों से बढ़कर एक और चीज़ भी छोड़नी है, और वो है शक में आने वाली चीज़ें, शक डालने वाली चीज़ें, डाउटफुल चीज़ें। दामा युरीबुक इलामा ला युरीबुक, के उस चीज़ को छोड़ दो जो तुम्हें शक में डालती है, और उसको इख्तियार कर लो कि जो तुम्हें शक में नहीं डालती। जो चीज़ दिल में खटकती हो ना, उसको छोड़ देना चाहिए। हदीस में आता है कि बंदा तकवा की असल हकीकत को नहीं पहुंच सकता जब तक के उस बात को जो दिल में खटकती हो उसे भी छोड़ ना दे। और हक का तुकाती ही, जैसा कि हक है, तो बाज़ जो मुफस्सरीन हैं वो ये कहते हैं कि इसका मतलब ये है कि अल्लाह की इताअत की जाए और नाफरमानी ना की जाए। ठीक है, नाफरमानी ना की जाए, क्योंकि ये होता है, कुछ लोग हर साल हज कर लेते हैं, उमरा भी कर लेते हैं, रमज़ान को भी ज़ौक व शौक से मना लेते हैं, लेकिन हराम कारोबार नहीं छोड़ते, नमाजें भी पढ़ेंगे, हराम कारोबार नहीं छोड़ते, रिश्वत का देन लेन नहीं छोड़ते, सूद नहीं छोड़ते, खयानत नहीं छोड़ते, कारोबार में झूठ नहीं छोड़ते। तो फिर ये जो रिचुअल्स हैं ये तकवा की अलामत नहीं रहते, क्योंकि तकवा किधर है? तकवा दिल के अंदर है। सूरह हज में अल्लाह सुबहानहु व तआला क्या फरमाते हैं कि आंखें अंधी नहीं होती मगर वो दिल अंधे हो जाते हैं जो सीनों में है, दिल अंधे हो जाते हैं। तो तकवा हाहुना, दिल के अंदर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा दिल की मान तरफ इशारा करके फरमाया अतकवा हाहुना, तकवा इधर है। सिर्फ ये जाहिरी लिप सर्विस और जाहिरी रिचुअल से ये नहीं आएगा। तकवा की अलामात क्या है? तकवा बहुत अहम है, तकवा हमारी हर इबादत की रूह है, तकवा हमें जन्नत में ले जाने वाली चीज है। ठीक है, लेकिन तकवा के क्या हमें कोई इस दुनिया में भी, इस दुनियावी जिंदगी में, इस प्लैनेट अर्थ पर रहते हुए भी फवायद हासिल होते हैं या नहीं होते, और इसकी अलामात क्या हैं? इसकी सबसे बड़ी अलामत यह है कि इंसान अपने रब को पहचान लेता है और उसके अंदर एक तूफान आ जाता है, उसके अंदर एक बेचैनी और एक तड़प आ जाती है कि वो वैसा बन जाए जैसा कि अल्लाह पसंद करता है। कोई नेकी का काम होने से न रह जाए, हालांकि इंसान ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन जज्बा यही हो जाए, और कोई बुराई वो कभी भी ना करे, हालांकि ये भी नहीं हो सकता, लेकिन उसका जज्बा ये हो जाए। फिर ये चीज़ जो है, ये सच्चा जज्बा होगा अगर, तो फिर ये बहुत से गुनाहों को रोक लेगा और बहुत सी नेकियों के दरवाजे खुल जाएंगे उस इंसान के लिए। फिर वो अल्लाह से डर के, आप देखें कि कोई इंसान अगर सारी ज़िंदगी ड्रिंक करता रहा है और अब उसका लिवर ख़राब हो गया है और फिर उसको डॉक्टर ने कहा है कि अब तुम छोड़ दो, तो वो छोड़ देता है, तो ये तकवा नहीं है। तकवा ये है कि वो पहले ही छोड़ दे कि ये अल्लाह सुबहानहु व तआला ने मना की है चीज़, और अगर अल्लाह ने मना की है तो किसी सूरत ये मेरे लिए फ़ायदेमंद नहीं है। फिर इसी तरह से तकवा वाला इंसान जो है ना, वो अपना निगरान खुद बन जाता है,
वो अपने आप को चैन से नहीं बैठने देता, वो तन्हाई में भी अपने आप के ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस लगा के रखता है। और यहां पर इस आयत में हमें जो उसूल दिया जा रहा है वो ये दिया जा रहा है कि तकवा इख्तियार करो, फिर मरते दम तक उस पर कायम रहो। अनस रदी अल्लाह ताला अन्हों से रिवायत है, वो कहते हैं कि कोई बंदा अल्लाह से इस तरह तकवा नहीं कर सकता जिस तरह से कि तकवा का या डरने का हक है जब तक कि वो अपनी जबान की हिफाजत ना करे। गीबत, चुगली, झूठ, दिल आजारियां, हसद के कलिमात, तंजिया कलिमात, ये जब तक वो नहीं छोड़ता इसका मतलब है कि उसके अंदर तकवा नहीं है। और हमें करना क्या है, हमें अपनी जबान के शर से लोगों को बचाना है, क्योंकि हमें नहीं पता कि मौत किस वक्त आ जानी है। ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम्हें मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम फरमाबरदारी की हालत में हो। अच्छा, अब यह है कि मुत्तकीन कौन होते हैं, जो गुनाहों से बचते हैं, फराइज अदा करके अपने आप को अजाब से बचा लेते हैं। टू वे वो है, टू प्रॉन्ग्ड है, फराइज भी अदा करने हैं, नेकियां भी करनी है और साथ के साथ गुनाहों से बचना भी है। हजरत अली रदिल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि तकवा गुनाहों पर इसरार को छोड़ना है, यानी इसरार के साथ डट के गुनाह किए जाएं, पूरे प्री मेडिटेटेड सोचे समझे गुनाह किए जाएं, ये तकवा के ऑपोजिट है। और इसी तरह से अमीरुल मोमिनीन अली रदिल्लाहु ताला अन्हु ने तकवा की ये तारीफ भी की है कि अल्लाह से खौफ खाना, कुरान पर अमल करना, कम पर कनात करना और आखिरत के लिए तैयारी करना तकवा है। तकवा का हमें क्या फायदा होगा, क्या हमें कोई दुनियावी फायदे हो सकते हैं तकवा के? तो कुरान में तकवा के बेशुमार दुनियावी फवायद आए हैं। नंबर एक, अल्लाह की माइयत हासिल होती है। वालमू अन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, अल्लाह मुत्तकीन के साथ हो जाता है। एक तो अल्लाह ताला हर किसी के साथ है ना, वहुवा माकुम अइनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं भी हो अल्लाह तुम्हारे साथ है। ये एक माइयत आम्मा है, यानी एक आम अल्लाह ताला की हर इंसान के साथ है अल्लाह ताला, चाहे वो काफिर है चाहे वो मोमिन है। लेकिन एक माइयत खासा है अल्लाह ताला का साथ, जिसमें अल्लाह की मदद शामिल हो जाती है और वो किसको मिलती है, मुत्तकीन को। फिर इसी तरह से तकवा की बदौलत हिदायत मिलती है। अब मैं यहाँ पर कुरान के रेफरेंसेस नहीं दूंगी क्योंकि हमारे पास वक्त की कमी है, कोई कोई आयत का नंबर ज़रूर बता दूंगी। तकवा से फुरकान मिलता है, हक और बातिल में फ़र्क करने की सलाहियत मिलती है। सूरतुल अनफाल आयत नंबर 29 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम अल्लाह का तकवा इख्तियार करोगे तो अल्लाह ताला तुमको फुरकान देगा, यानी तुम्हारे दिल के अंदर वो बैलेंस लगा देगा, तुम्हें खुद पता चल जाएगा कि ये बात ठीक नहीं है, ये गुनाह है, खुद वो दिल में खटकेगी और जो दिल में खटके उसको छोड़ देना चाहिए। फिर इसी तरह से तकवा की वजह से खौफ और गम से निजात मिलता है। सूरह यूनुस आयत 62-63 अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून। तकवा करने वाले अल्लाह के दोस्त होते हैं, अल्लाह के दोस्तों पर कोई खौफ और गम नहीं होता। और ये कौन होते हैं अल्लाह के दोस्त, जो ईमान लाए और तकवा इख्तियार किए रखे। फिर इसी तरह से तकवा दुनिया में आपको जो हर्डल्स आते हैं, ज़िंदगी में कोई मुश्किल वक्त आ जाते हैं, तो तकवा मुश्किलात से निकलने का रास्ता है। ऐसे में अगर आप पैनिक ना हो और अगर आप कोई गुनाह का रास्ता ना निकालें तो वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, ये सूरह तलाक की आयत नंबर 2 है कि जो शख्स अल्लाह का तकवा इख्तियार करता है अल्लाह उसके छुटकारे की शक्ल निकाल देता है। फिर इसी तरह से सूरह तलाक ही की आयत नंबर 4 में आता है, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा, तकवा इंसान के काम आसान कर देता है। क्या आपने अपनी जिंदगी में ऐसे लोग देखे हैं कि जिनके काम बड़े बड़े भी बहुत आसानी से हो जाते, चुटकियों में हो जाते, कोई हर्डल आता भी है तो वो हर्डल ऐसे भुरभुरा होकर जो है वो उनके सामने गिर जाता है, कोई उनको वे आउट नजर आ जाती है। अल्लाह ताला ऐसे मौके पर कोई ना कोई ऐसा वसीला पैदा कर देते हैं
तो अल्लाह ताला आसान कर देते हैं मुत्तकीन के काम को। फिर इसी तरह से सूरह तलाक की आयत नंबर 5 में आता है कि जो कोई अल्लाह का तकवा इख्तियार करेगा अल्लाह उसके गुनाह मिटाएगा और अल्लाह उसे बड़े बड़े अजर देगा। कयामत के दिन तकलीफ और गम से निजात का जरिया भी तकवा ही बनेगा, सूरह अज़-ज़ुमर आया 61। फिर कामयाबी तकवा की बिना पर मिलेगी, सूरह अन्नबा में आता है इन्ना लिल्मुत्तकीन मफाजा, सुभान अल्लाह, मुत्तकीन के लिए हैं कामयाबियां, सुभान अल्लाह। फिर आखिरत के दर्जात की बुलंदी भी इसी से मिलेगी, सूरतुल बकरा आयत नंबर 212 वल्लज़ीन तक़ौ फौक़हुम यौमल क़ियामा। और जन्नत मुत्तकीन के लिए बनाई गई है। सारिउ इला मग़फिरतिम मिर रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा कअर्दिस समावाति वल अर्द उइद्दत लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए जो जन्नत तैयार की गई है, सुभान अल्लाह। इसी तरह से अल्लाह के यहाँ इज्जत भी तकवा वालों की है, इन अक्रमकुम इंदल्लाही अत्काकुम, सुभान अल्लाह, अल्लाह के नज़दीक तुम में सबसे बाइज्जत वो है जो सबसे ज़्यादा डरने वाला है। बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु की इज्जत देखें, खब्बाब बिन अरत लोहार सहाबी की इज्जत देखें, उनका इकराम देखें, सहाबा इकराम के बाद के दौरों में देखें और आज के दिन तक देखें, उनके नामों पे नाम, उनके जिक्र खैर से ज़बाने तर रखना कोई बोरियत नहीं होती। कभी आज तक आपने सुना कि किसी ने ये कहा हो कि अच्छा अच्छा बहुत सुनी है बिलाल रदियल्लाहु अन्हु की कहानी, अपना सुनाओ, अब तो हम बोर हो गए? कोई बोर नहीं होता, फिर सुनने को दिल चाहता है, सुभान अल्लाह। इमाम शाफी कहते हैं कि जिसको तकवा मुअज्जज ना बनाए उसके लिए कोई इज्जत नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम लोगों में सबसे ज्यादा मेरे करीब मुत्तकी हैं, खा वो कोई भी हो, वो कहीं भी हो। अब तकवा को बढ़ाने के लिए, अपने अंदर पैदा करने के लिए और इसको बराबर बढ़ाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अल्लाह की किताब को मजबूती से पकड़ लेना है, इसको पढ़ना है, समझना है, इस पे गौर व फिक्र करना है, इसको जिंदगी का साथी बना लेना है ताकि फिर आगे ये कब्र और कयामत के दिन का भी साथी बन जाए। फिर सुन्नत की पैरवी से भी तकवा आता है और इस्तकामत से भी तकवा आता है कि आप दीन के रास्ते पर इस्तकामत से चलते चले जाएं। और इसके लिए फिर वही बात कि बस चीज़ें जो हैं बहुत एफर्ट करने के बाद ना भी मिल रही हों तो आप दुआ कीजिए, आप अल्लाह से मांगिए और दिल की सच्चाई से अल्लाह से मांगिए, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वल अफाफा वल गिना, ए अल्लाह बेशक मैं तुझसे हिदायत और परहेजगारी और इफ़त यानी पाक दामनी और लोगों से बेपरवाही मांगता हूँ। फिर यह है कि तकवा सोबते साले से भी आता है, आप अपने इर्द गिर्द ऐसे लोग रखें, आप ऐसे लोगों की सोबत में उठें बैठें कि जो खुद मुत्तकी हैं। तो वो आप देखें कि इंसान फॉल्टर करने लगता है ना तो वो संभाल लेते हैं, वो आपको किसी बात पर टोक देते हैं, वो आपको कोई बात अच्छी बता देते हैं। फिर इसी तरह से इंसान मरने लगे और उसके इर्द गिर्द नेक लोग हों तो वो कलमा पढ़ेंगे और उसको भी कलमा याद करवाएंगे, सुभान अल्लाह। कैसी कैसी इसकी फ़ायदे इंसान को दुनिया और आखिरत दोनों में मिलेंगे। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा एक सहाबी को नसीहत करते हुए फरमाया, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, तुम कहीं भी हो, इत्तकिल्लाह हैसु मा कुंता, खुफिया तौर पर, ज़ाहरी तौर पर, लोगों के दरमियान, तन्हाई में, हर जगह आपका किसी न किसी गुनाह से बचने का फैसला एक ही हो, चाहे आप तन्हाई में हैं चाहे आप मजलिस में हैं। ये नहीं कि तन्हाई में आप वो गुनाह करें और मजलिस में ना करें, तो फिर ये तो तकवे के ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि मैं तुम्हें तुम्हारे खुफिया और जाहिर हर मामले में अल्लाह के तकवा की नसीहत करता हूं। अब हम आगे चलते हैं। अगर आप तकवा के बारे में मज़ीद मुकम्मल तौर पर सुनना चाहते हैं तो उस्ताज़ा मोहतरमा का जो लेक्चर है इस दफ़ा का, कुरान के मोती और पारा नंबर 4 में तकवा के हवाले से उन्होंने जो एड्रेस किया है उसको ज़रूर सुनिएगा।
और सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो और जुदा जुदा ना हो। अल्लाह की रस्सी क्या है? अल्लाह की किताब, अल कुरानु हबलुल्लाहिल मतीन। जो इंसान कुरान को थाम लेता है, कुरान को पढ़ता है, तो कुरान उसके दिल में उतर जाता है, और जिसके दिल में कुरान उतर जाए उसका दिल खुला हो जाता है, उसके दिल में लोगों की भी खैर खाही आ जाती है, दीन के लिए भी शरह सदर आ जाती है, उसके डाउट्स ख़त्म हो जाते हैं, वो लोगों से मोहब्बत करने लग जाता है, लोगों के साथ नरमी का मामला करने लग जाता है, और वो इंसान लोगों के लिए नफ़ा बख्श हो जाता है। और जो लोग कुरान पढ़ लेने के बाद, ये एक बहुत बड़ी डरा देने वाली बात है कि जो लोग कुरान पढ़ लेने के बाद कुरान को छोड़ देते हैं, कुरान से दूर हो जाते हैं, तो उनकी ज़िंदगियां बहुत भटक जाती हैं। कुरान को पढ़ने के बाद ज़िंदगियां जब इंसान कुछ और की और करता है और कुरान के मुताबिक नहीं बनाता, तो वो पहले से भी ज़्यादा भटका हुआ हो जाता है। और तुम खुद पर अल्लाह की उस नेमत को याद करो जब तुम एक दूसरे के दुश्मन थे। यौस और खजरज की वैसे तो बात हो रही है, लेकिन ये हर जमात को ये बात देखनी चाहिए कि अगर जमात में लोग एक दूसरे के दुश्मन हो जाएं और लोग एक दूसरे को नापसंद करें और लोग एक दूसरे से हसद रखते हों, इस वजह से हसद आ जाए कि कोई हमसे ज़्यादा दीन का काम ही करने लग गया। आप देखें कितना सटल, ये भी एक हसद होता है कि नेकी का हसद आ जाए आपको किसी की, तो ये सब चीज़ें जो है ये क्या करती हैं, ये अल्लाह ताला की तरफ से रहमत और बरकतों को उठा लेती हैं। तो औस और खजरज को क्या कहा जा रहा है कि तुम दुश्मन थे, फिर उसने तुम्हारे दिलों में उल्फत डाल दी। जब उल्फत डली तो क्या हुआ, मदीना क्या बन गया? मदीना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पनाहगाह बन गया, मदीना में मुआखात हुई, मदीना में अंसार की कैसी कैसी तारीफ अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाई। और ये सब क्यों हुआ? क्योंकि दीन की वजह से वो इकट्ठे हो गए और उनके दरमियान दीन की वजह से उल्फत पैदा हो गई। और जिस इदारे में, जिस जमात में, जिस टीम में दीन की वजह से आपस में मोहब्बत होती है, वो बहुत बड़े बड़े काम कर लेते हैं। और जहाँ पर हर वक्त लेग पुलिंग ही हो रही हो, जहाँ पे हर वक्त एक दूसरे के बारे में कोई ना कोई गलत बात ही सोची जा रही हो, गलत गुमान ही किया जा रहा हो, तो वहाँ पर बस एक सर्कल है जिसमें लोग घूमते रहते हैं और बस जिस चीज़ से सुबह शुरू हुए थे शाम को उसी के ऊपर ख़त्म होते हैं, सुबह फिर उसी से शुरू हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। और तुम उसके एहसान से भाई भाई बन गए, और तुम आग के घड़े के किनारे पर थे, फिर उसने तुम्हें उसमें गिरने से बचा लिया। अल्लाह ताला इसी तरह तुम्हारे लिए अपनी आयतें बयान करता है, शायद कि तुम हिदायत पाओ। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ने के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तुमसे तीन बातों से राजी और तीन बातों से नाराज़ होता है। वो तुम्हारे लिए पसंद करता है कि उसकी इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, और फिर ये कि तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़े रखो, और तीसरे ये कि जिन हुक्मरानों को अल्लाह ने तुम्हारी जिम्मेदारी सौंपी है उनकी खैर खाही करो। और नापसंद क्या क्या किया है ये भी सुनने वाला है, और जाहिर है हर हदीस ही सुनने वाली होती है। और तुम्हारे लिए किलो काल करना, बहुत बातें करना, चिट चैट हर वक्त, ही सेड शी सेड, ये हुआ वो हुआ, हर वक्त किलो काल, और कसरत सवाल, बहुत बाल की खाल उतार उतार के क्वेश्चनिंग करना, और माल ज़ाया करना, इन तीन चीज़ों को अल्लाह ताला ने नापसंद फरमाया है। फिर इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए इमारत की तरह होता है, उसका एक हिस्सा दूसरे को कुव्वत पहुंचाता है। ये सही बुखारी की हदीस है। और ये फरमाते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ की उंगलियों को दूसरे हाथ की उंगलियों में डाल कर दिखाया कि किस तरह मजबूती आती है। और तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो खैर की तरफ बुलाए और नेक कामों का हुक्म दे और बुरे कामों से रोके। तीन काम करने हैं एक जमात ने, खैर की तरफ बुलाना है, मारूफ का हुक्म देना है, मारूफ हर वो काम जिसका करना मालूम हो,
अच्छा और बेहतर समझा जाता हो, माशरे के लोग जो हैं वो उसको पसंद करते हों, ईमान वालों के नज़दीक वो काम बुरा ना हो और फितरत और अकल भी उस काम को सही करार देती हो, तो वो मारूफ होता है। और मुनकर जो इस सारे के ऑपोजिट होता है। तो ये काम करने वाली जो जमात है ना, यही लोग हैं फलाह पाने वाले। आप देखें कि जब आप अकेले होते हैं अपने घर में और अपनी इबादत कर रहे होते हैं, तहज्जुद भी आप पढ़ते हैं, इशराक भी आप पढ़ते हैं, फ़र्ज नमाजें, रोज़े, नफली रोज़े सब आप रखते हैं, लेकिन जब आपका लोगों के साथ इंटरेक्शन होता है फिर आप कैसे होते हैं? फिर क्या आप उनके सच्चे खैरख्वाह होते हैं या नहीं? फिर क्या आप उनमें अपना मिजाज और अपनी डीलिंग्स को पॉजिटिव रख पाते हैं या नहीं? ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान है हमारा, ठीक है। क्योंकि इबादत कुछ मुश्किल नहीं, इबादत से आगे जो फिजिकल इबादत है ना उसको बेलिटल नहीं किया जा रहा, लेकिन वो एंड नहीं है हमारा, वो तो हमारी इब्तिदा है, उससे तो हम ताकत लेंगे वो काम करने के लिए कि जो अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पर बताया है कि एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो लोगों के साथ इंटरेक्ट करे सब्र और हौसले के साथ और उनको खैर के कामों की तरफ बुलाए, मारूफ का हुक्म दे और मुनकरात से रोके, और वही लोग फलाह पाने वाले हैं। और तुम लोगों की तरह ना हो जाना जो फिरकों में बट गए और उनके पास वाज़े निशानियां आ जाने के बाद उन्होंने एक दूसरे से इख्तलाफ किया, और उन लोगों के लिए बहुत बड़ा अजाब है। जिस दिन कई चेहरे सफ़ेद होंगे और कई चेहरे स्याह होंगे, फिर जिन लोगों के चेहरे स्याह होंगे उनसे कहा जाएगा, क्या तुमने ईमान लाने के बाद कुफ्र किया? बस अब अजाब चखो उस कुफ्र के बदले जो तुम करते रहे हो। और ये जो चेहरे हैं ये सफ़ेद और डार्क क्यों होंगे? जिन्होंने अपने फ़राइज़ पूरे किए, जिन्होंने अमर बिलमारूफ़ व नहीं अनिल मुनकर वाले फ़राइज़ भी पूरे किए, और जिन्होंने मुसलमानों में यूनिटी कायम करके रखी, उनके चेहरे सफ़ेद होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम के 8 हिस्से हैं, इस्लाम एक हिस्सा नमाज एक हिस्सा, ज़कात एक हिस्सा, रोज़ा एक हिस्सा, बैतुल्ला का हज एक हिस्सा, अमर बिलमारूफ नेकी का हुक्म देना एक हिस्सा, नहीं अनिल मुनकर यानी बुराई से रोकना एक हिस्सा, और जिहाद फी सबीलिल्लाह एक हिस्सा। फिर फरमाया, वो शख्स नाकाम व नामुराद हुआ जिसके लिए कोई भी हिस्सा ना हो। इसी तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा हज़रत आयशा के पास तशरीफ़ ले गए तो कहती हैं कि मुझे महसूस हुआ कि आपके चेहरे पर कुछ घुटन सी है, तंगी सी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुज़ू किया और कोई बात किए बग़ैर तशरीफ़ ले गए। मैंने हुजरों के करीब होकर सुना, यानी मैंने परेशानी में देखा कि आप कहाँ तशरीफ़ ले गए हैं, क्या बात कर रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, ऐ लोगो, अल्लाह अज़्ज़ा व जल फरमाता है कि नेकी का हुक्म दो, बुराई से रोको, इससे पहले कि तुम मुझे पुकारो और मैं तुम्हारी दुआएं कबूल ना करूं, और तुम मुझसे सवाल करो और मैं तुम्हें कुछ अता ना करूं, तुम मुझसे मदद मांगो और मैं तुम्हारी मदद ना करूँ। ये मुसनद अहमद की हदीस है। और जिन लोगों के चेहरे सफ़ेद होंगे वो अल्लाह की रहमत में होंगे, सुभान अल्लाह, वो इसमें हमेशा रहेंगे। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अल्लाह की आयतें हैं जो हम आपको हक के साथ सुनाते हैं, और अल्लाह जहान वालों पर जुल्म करने का कोई इरादा नहीं रखता। وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ, और अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमानों में और जो कुछ ज़मीन में है, और सब मामले अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाते हैं। आप जो करेंगे आप अल्लाह की खातिर करें, क्योंकि ज़मीन व आसमान में जो कुछ है अल्लाह के लिए। अमर बिलमारूफ व नहीं अनिल मुनकर जो है ये आज ब्रांड बन गया है। जो आज इस ब्रांड में से निकल कर अपना काम करता चला जाएगा, ये बाज़ोकात इतना सटल तरीके से इंसान के अंदर खुद पसंदी लाता है, इतने गैर महसूस तरीके से इंसान जो है वो इखलास से मुनाफिकत की तरफ आता है, हुब्बे माल, हुब्बे जाह, तारीफ, एप्रिसिएशन,
ये सब चीज़ें जो हैं, और फलां ऑर्गेनाइजेशन के साथ हो जाना, अटैच हो जाना, अफिलिएट हो जाना, उसमें फ़ख्र महसूस करना, ये चीज़ें बाज़ोकात अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर को स्टेन कर देंगी, इखलास को ख़त्म कर देंगी। और याद रखिए, अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर के बाद ये आयत आ रही है कि जो करोगे वो अल्लाह की तरफ लौटाया जाएगा। जो करना है थोड़ा करो चाहे, लेकिन तुम्हारा इखलास कहीं भी कॉम्प्रोमाइज होने ना पाए। बाज़ोकात अगर तुम्हें अपने इखलास की खातिर किसी काम से पीछे भी हट जाना पड़ता है तो हट जाओ। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिलमारूफ व तनहौन अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों की इस्लाह के लिए पैदा की गई है। तुम नेक कामों का हुक्म देते हो और बुरे कामों से रोकते हो, और तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो, और अगर अहले किताब ईमान ले आते तो उनके हक में बहुत बेहतर होता। उनमें बाज़ ईमान वाले भी हैं मगर उनमें के उनके अक्सर नाफरमान हैं। आप देखिए कि बेहतरीन उम्मत बना दिया गया। पहले फरमाया कि वल तकुम मिनकुम उम्मा, तुम में से एक गिरोह ऐसा होना चाहिए जो खैर का हुक्म दे और मारूफ का हुक्म दे और मुनकरात से रोके। कुछ तो होते हैं जो स्पेशलिस्ट लोग होते हैं। फिर बहैसियत उम्मत तुम सब के सब, ऑल ऑफ यू जो मुसलमान हो वो बेहतरीन उम्मत हो, तुम सब उम्मत वसत हो और तुम उम्मत खैर हो और तुम निकाले गए हो लोगों के लिए। अब ये जो अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर का काम है ये कैसे किया जाएगा? ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही उस्वाए हसना को फॉलो करते हुए किया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुख्तलिफ फेजेस में से, आप जिस फेज़ में हैं, आप मक्की दौर के किसी फेज़ में हैं तो उसके मुताबिक करें, आप मदनी दौर के किसी फेज़ में किसी दुनिया के हिस्से में रह रहे हैं तो उसके मुताबिक करें। हो सकता है आपको हुक्मरानों को तबलीग करना पड़े, हो सकता है आपको छुपकर अवामुन नास को तबलीग करना पड़े, ठीक है? तो ये आप उस्वाए हसना में से देखेंगे। फिर इसी तरह से इसके अखलाक भी आप उस्वाए हसना में से देखेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या थे? नर्म थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक्सेसिबल थे। अदी बिन हातिम आए और आपके दरवाजे पर कोई दरबान ही नहीं था। एक बादशाह आ रहे हैं और वो उसको खड़ा करके, और एक औरत आई है मदीना की बूढ़ी और आपका हाथ पकड़ के आपको एक साइड पे ले गई, आप उसके साथ चल दिए। इतनी एक्सेसिबिलिटी, इतना लोगों के लिए प्यार, इतना लोगों के लिए मोहब्बत, इतनी लोगों के लिए खुद नाफे होना। हमारे यहाँ बहुत से लोग जब हम दीन पढ़ाने लग जाते हैं तो हम अपने आप को इनएक्सेसिबल कर लेते हैं, हम लोगों के मैसेजेस के जवाब देना छोड़ देते हैं, हम अपने आप को इससे अबव समझने लग जाते हैं, नाउज़ बिल्ला, कि हम अब किसी की बात का कैसे जवाब दें, हम तो फलां हो गए हैं। हम फोन नहीं उठाते, हम टाइम नहीं देते, हम टाइम देकर टाइम पर नहीं पहुंचते, और ऐसा करने में हम उम्मत खैर तो क्या, हम दीन का बल्कि नुकसान करने लग जाते हैं। अल्लाह ताला हमें ऐसी तबलीग से बचाए और हमें अल्लाह सुबहान व ताला हिकमत अता फरमाए, वो ह्यूमिलिटी अता फरमाए, वो तरीके अता फरमाए जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे और जिनकी तबलीग के नतीजे में किस तरह 23 साल के अरसे में पूरा जज़ीरा अरब मुसलमान हुआ, और जिनकी तालीमात को लेकर जब सहाबा कराम निकले दुनिया में तो कैसे जोग्राफिकली इस्लाम फैला है, अफ्रीका और स्पेन और सब कॉन्टिनेंट, और कहां कहां इस्लाम नहीं पहुंचा, यूरोप हर कहां कहां इस्लाम नहीं पहुंचा। लेकिन तरीका वही इख्तियार करना होगा जो अल्लाह के रसूल का था। इनमें बाज ईमान वाले, अहले किताब में से बाज ईमान वाले भी हैं मगर उनके अक्सर नाफरमान हैं। वो तुम्हें थोड़ी सी ईज़ा के सिवा हरगिज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, और अगर वो तुमसे लड़ें तो पीठ फेर कर भाग जाएंगे, फिर उनकी मदद नहीं की जाएगी। वो जहां कहीं भी पाए गए उन पर जिल्लत की मार पड़ी,
इल्ला ये कि वो अल्लाह की या लोगों की पनाह में थे, वो अल्लाह की तरफ से गजब के हकदार ठहरे और उन पर मोहताजी मुसल्लत कर दी गई। ये इस वजह से हुआ कि वो अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे और नबियों को नाहक कत्ल करते थे, और इस वजह से भी कि वो नाफरमानी करते और हद से बढ़ जाते थे। वो सब बराबर नहीं है, अहले किताब में से एक गिरोह हक पर कायम है, वो रात की घड़ियों में अल्लाह की आयतें तिलावत करते हैं और वो सजदा करते हैं। ये जो रात की घड़ियों में कुरान पढ़ना है ना, और कुरान पढ़ने पढ़ाने के लिए रात को जागना है, इसके बारे में इब्ने अतिया कहते हैं कि ऐसा इल्म पढ़ने पढ़ाने के लिए जो रात को जागा जिससे उसने अल्लाह का चेहरा चाहा, तो वो इस आयत में दाखिल है। सुभान अल्लाह। फिर इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक इबादत गुजार पर एक आलिम की फजीलत ऐसी है जैसी मेरी तुम्हारे अदना आदमी पर हो। वो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखते हैं और वो नेकी का हुक्म देते और बुराई से रोकते हैं और सबकत करते हैं भलाई के कामों में, और वही नेकुकारों में से हैं। जो भी भलाई करेंगे उसकी नाकदरी नहीं की जाएगी, और अल्लाह परहेजगारों को खूब जानता है। यहाँ पर अल्लाह सुबहान व तआला ये बता रहे हैं कि सारे अहले किताब एक जैसे नहीं हैं। अल्लाह सुबहान व तआला जिसकी तारीफ ड्यू होती है, जिसका क्रेडिट ड्यू होता है, उसको ज़रूर तारीफ करते हैं। और जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम, असद बिन उबैद, सालबा बिन साया, उसैद बिन साया वगैरह, जिन्हें अल्लाह ताला ने फिर इस्लाम की दौलत से भी मालामाल किया। إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون। बेशक जिन लोगों ने कुफर किया उन्हें उनके माल और उनकी औलाद अल्लाह के अजाब से जरा भी छुड़ा न सकेंगे, और वही दोजख वाले हैं, वो इसमें हमेशा रहेंगे। काफिर इस दुनिया में जो कुछ खर्च करते हैं उसकी मिसाल ऐसी आंधी किसी है, चाहे वो किसी रिसर्च के लिए करोड़ों अरबों डॉलर दे देते हैं, चाहे वो लेकिन वो ईमान नहीं लाते, तो क़यामत के दिन क्या होगा? उसकी मिसाल ऐसी आंधी की सी है जिसमें सख्त पाला हो। वो उन लोगों की खेती पर चले जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, तो वो उसे तबाह कर डाले, और अल्लाह ने उन पर जुल्म नहीं किया बल्कि वो खुद अपनी जानों पर जुल्म करते थे। ईमान ले आते तो ये सारा खर्च किया हुआ उनका आखिरत में भी उनके काम आता, उन्होंने खुद अपनी जान पर जुल्म किया है ईमान न लाकर। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम अपने लोगों के सिवा किसी को दिली दोस्त न बनाओ, दूसरे लोग तुम्हें बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ते। यानी अहले ईमान को अहले ईमान ही की सोबत इख्तियार करके रखनी चाहिए। वो चाहते हैं कि तुम मुसीबत में पड़ो, उनके दिलों की दुश्मनी उनके मुंह से जाहिर हो चुकी है, और वो अपने सीनों में जो बुग्ज़ और इनाद छुपाते हैं वो कहीं ज़्यादा है। चाहे वो क्रिश्चियंस हैं, ज्यूज हैं, बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स हैं, वो इस्लाम की किसी इस्लामी मुल्क का दौरा करते हैं, फिर वो वहाँ पे रोस्ट्रम पे खड़े होकर इस्लाम की तारीफ़ कर रहे होते हैं और हम खुश हो जाते हैं। हम इतने नाइव हैं और हम अपने दीन के बारे में इतने खोखले हैं, क्या उनकी तारीफ के बगैर हमें नहीं पता कि हमारा दीन कितना मुकम्मल और काबिल तारीफ है? वो अगर ईमान भी नहीं लाए तो उनकी तारीफ किस खाते में है? उनकी तारीफ क्या वैलिडिटी रखती है? लेकिन हमारी जहनी गुलामी ये है कि अगर वो तारीफ कर दें तो हम उसकी क्लिप्स चला चला के व्हाट्सएप में सारी दुनिया में वायरल कर देते हैं। हमने तुम्हारे लिए आयतें खोल कर बयान की हैं अगर तुम अकल रखते हो। खबरदार, तुम लोग इनसे मोहब्बत रखते हो जबकि वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते, वो मोहब्बत नहीं करते। मोमिन का दिल बहुत वसी होता है, वो सबको अच्छा समझता है, सबसे मोहब्बत करने लग जाता है, लेकिन मोमिन के अंदर एक फिरासत भी होती है। मोमिन एक सौराख से दो मरतबा नहीं डसा जाता, तो लिहाजा पता होना चाहिए। ये अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते, चाहे वो कितनी भी ऐसी बातें कह लें। तुम सब किताबों पर ईमान रखते हो जबकि वो ऐसा नहीं करते। वो तुम्हारे सामने तो अपने ईमान का इकरार करते हैं मगर जब तन्हा होते हैं तो तुम पर अपनी उंगलियां चबाते हैं गुस्से के मारे। जरा सी तुम्हें कोई भलाई मिलती है तो उन्हें बुरी लगती है। इनसे कहिए तुम अपने गुस्से ही में मर जाओ, बेशक अल्लाह दिलों के राज खूब जानता है। अगर तुम्हें कोई भलाई पहुंचे तो इन्हें बुरी लगती है, इतने परले दर्जे के हासिद हैं। और अगर तुम्हें कोई बुराई पहुंचे तो वो उस पर खुश होते हैं। अब हमारे करने का काम क्या है?
क्या इनसे बदला लेना शुरू कर दें, क्या इनसे बहस मुबाहिसा शुरू कर दें कि आप हमसे इतनी नफरत क्यों करते हैं, हम तो आपके लिए इतने सच्चे खैर खां हैं। नहीं, हमें करने का काम क्या है, वह इन तस्बिरू व तत्तकू, अगर तुम सब्र करो और तकवा इख्तियार करो तो इनका मकर तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। सब्र और तकवा का एक और फायदा कि लोगों की चालों से अल्लाह ताला आपको बचा लेगा, बेशक अल्लाह ने उनके अमाल को घेर रखा है। हमें एक दुआ सिखाई जाती है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन जारिस सूई व मिन ज़ौजिन तुशय्यिबुनी क़ब्ल अल मशीब व मिन वलदिन यकूनु अलैया रब्बन व मिन मालिन यकूनु अलैया अज़ाबन व मिन खलीलिन माकिरिन ऐनुहु तरानी व क़ल्बुहु यरआनी इन रआ हसनतन दफनहा व इज़ा रआ सय्यअतन अज़ाअहा। ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह तलब करता हूँ बुरे पड़ोसी से, ऐसी बीवी से जो मुझे बुढ़ापे से पहले बूढ़ा कर दे, यानी इतना सताए कि इंसान जवानी में ही बूढ़ा लगने लगे। और ये ज़ौज जो है ये औरत भी हो सकती है और औरत के लिए मर्द हो सकता है। और ऐसी औलाद से जो मेरी आका बन बैठे, ऐसे माल से जो मेरे लिए बायस अज़ाब हो, ऐसे चालबाज दोस्त से जिसकी आंखें मुझे देख रही हों और उसका दिल मेरी निगरानी कर रहा हो, यानी वो टो में लगा रहे कि इसके क्या हालात हैं, और अगर कोई नेकी की बात देखे तो उसको दबा दे, और अगर वो मेरे अंदर कोई बुराई देखे तो उसे खूब मशहूर कर दे। ये सिलसिला सहीहा की हदीस है। इस दुआ को भी याद कर लेना चाहिए, माफ कर लेना चाहिए। और अल्लाह सुबहान व तआला, हमने जो कुछ पढ़ा, जो कुछ समझा, उस पर जो कुछ गौर व फिक्र किया, अल्लाह ताला उस पर अमल की हमें तौफीक अता फरमाए, जो कुछ गलत हुआ उसको हमसे माफ़ फरमाए और हमारे गुनाह माफ़ कर दे, हमारी गलतियां कोताहियां माफ़ कर दे, इस रमज़ान में हमारी इबादात को कबूल फरमाए, हमसे आफतों को टाल दे, हमें माफ़ कर दे, हमारी मगफ़रत कर दे। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना वफ़िल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन नार। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अश्हदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।